حي على الفلاح من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون صدق الله العظيم. اب یہاں سے ایک جو ہے دوسرا سلسلہ کلام ہے, وہ ایک معاملہ ہو گیا تھا جس کی وجہ سے جنگ بدر جو ہے وہ معاملہ کیا ہوا تھا. جنگ بدر کے دو مین ریزن تھے, اس میں سے ایک ریزن یہ تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم رجب کے مہینے میں عبداللہ بن جہش رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک لیٹر دیے اور سات آٹھ ساتھی دیے. اب بولے کہ یہ جاؤ اور یہ مکہ کے راستے میں طائف کے راستے میں چلتے رہنا اور پھر جو ہے کچھ دور چلنے کے بعد میرا لیٹر جو ہے پڑھنا اور اس میں جو لکھا ہوا اس کے حساب سے کام کرنا. تو وہ سات آٹھ آدمی گئے, جب چوبیس چوبیس گھنٹہ چلنے کے بعد جب لیٹر کھول کے دیکھے تو اس میں لکھا ہوا تھا کہ تم وادی نخلا میں جا کر کے پڑاؤ ڈالو اور مشرکین کے ایکٹیویٹیز سے مجھے باخبر کرو. یہ جاسوسی نظام جو تھا. اب یہ وادی نخلا جو ہے مکہ اور طائف کے بیچ میں ہے, اب مدینہ کتنا, ساڑھے تین سو کلو میٹر. تو یہ سمجھیے کہ دشمن کے بالکل جو ہے جمگھٹے میں جا کے بیٹھنا تھا, موت کو دعوت دینا. تو انہوں نے اپنے سارے ساتھیوں کو کہا کہ بھائی جس کو بھی پسند ہو تو وہ میرے ساتھ چلے, نہیں پسند ہے تو واپس چلا جائے, یہ خطرے کی گھنٹی ہے. لیکن میں تو جاؤں گا, محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ پہ اعتماد کیا ہے, میں جاؤں. تو سارے ساتھیوں نے کہا کہ میں بھی چلوں. تو اس طرح سے وہ لوگ وادی نخلا میں جا کر کے پڑاؤ ڈالے. اب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہاں کے نقل و حرکت مجھے آگاہ کرتے رہنا کہ یہ لوگ کیا مومنٹ کر. اسی میں مسئلہ کیا ہوا کہ رجب کی آخری تاریخ, رجب کے بارے میں کل بتایا کہ وہ اشہر حرم میں سے, یعنی اس مہینے میں جنگ و جدال کرنا جاہلیت کے زمانے ہی سے جو ہے منع ہے, سب لوگ اس کا پالن بھی کرتے. اتنے ہی میں کیا ہو کہ رجب کی آخری تاریخ تھی 29 تاریخ, کہ ایک چھوٹا سا قافلہ مشرکین کا گزرتا ہوا نظر آیا قریب سے, اور اس میں تین چار ہی آدمی تھے اور سامان ومان بہت زیادہ تھا, طائف سے وہ لوگ آ رہے تھے. اب ان لوگوں کو لگا کہ ہم سے تو دشمنی ہے ان کی, ان کی ہمارے سے ہے, تو بہترین نرم چارہ ہے اٹیک کر کے جو ہے پورا لوٹ لو مال سامان. تو اس میں اختلاف ہو گیا کہ دیکھو کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم لوگوں کو اونلی واچ رکھنے کے لیے بولا, جنگ کرنے کے لیے نہیں بولا. لیکن دوسرے لوگوں نے کہا, کنوینس کہا کہ دشمن ایک مرتبہ ڈکلیئر ہو گیا نا تو پھر بار بار پوچھنے کی ضرورت نہیں, یا ہمارے سامان لوٹے جب ہم لوگ ہجرت کر کے گئے ہیں تو ہمارے سارے سامان کو گھر کے کس نے لوٹا, یہی لوگ لوٹے ہیں, تو ہمارے ان کے دو دشمن جو ڈکلیئر ہے تو لہٰذا ان پہ ہم اٹیک کر سکتے ہیں. تو سب لوگ ایگری کیا, اچھا ٹھیک ہے, بات صحیح ہے کہ دشمن ہے تو اٹیک کر سکتا ہے اگر ہاتھ آ جائے تو. لیکن دوسرا ایک پرابلم آیا کہ وہ رجب کا مہینہ تھا, رجب کے مہینے میں تو جنگ نہیں ہو سکتی ہے. تو کہا کہ ایک دن ویٹ کرو, کل آج چاند نکل جائے تو کل کریں گے. لوگوں لگا کہ اگر ایک دن ویٹ کرو گے تو یہ قافلہ جو گزر رہا ہے تو اگلے روز جو حدود حرم میں چلے جائیں گے, حدود حرم میں لڑائی کرنا حرام ہے, ابھی اشر حرم ہے. تو آپ پرابلم میں آگے تو ڈیسائیڈ کیا کہ ارے جو ہوگا دیکھا جائے گا, اٹیک کرو. میں تو اٹیک کیا, تیر اور مارے تو سب لوگ جو چھوڑ چھاڑ کے بھاگ گئے, ایک آدمی مارا گیا, دو آدمی کو قیدی کیا, بقیہ سب بھاگ گئے. اور یہ لوگ جو ہے فاتحانہ انداز میں شاباشی کے جو ہے اس میں امید میں آئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کہ گھر میں گھس کے مار کے آئے. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم بولے کہ یہ کیا کر گیا, میں تو تم کو صرف واش کرنے کے لیے بولا تھا, یہ تو تم یہ کیا. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم مالک غنی حکومت کو بھی ہاتھ نہیں لگائے اور وہ جو دو قیدی تھے اس کو بھی چھوڑ دیے,
आप बोले कि जाओ ये, लेकिन कोई सजा उजा नहीं थी, खाली नापसंद चेहरे से जाहिर किया कि मैं ये बोला नहीं था तुमको, लेकिन थे तो अपने साहब, तो उनको कोई सजा उजा पनिशमेंट नहीं दी। अब ये बात जो मक्का में जब पहुंची तो ये जो है वाविला मचा दिया सब, जिसके रिश्तेदार मरे थे अम्र बिन हजरमी के, वो तो कहा कि देखो मुसलमानों की ये डेयरिंग कि हमारे एरिया में आकर के हमको मारेगा, अब तुम लोग बर्दाश्त करते रहोगे। अबू जहल को मौका मिल गया, कहते थे कि चल के मार के ख़त्म करो, तुम लोग कहते नहीं चल, मुसीबत टल गई क्या, देखो अब वहाँ से यहाँ मार के चला दिया, और इस तरह ही मारते रहेंगे तो हमारी साख ख़त्म हो जाएगी। तो जो है कहा कि नहीं बदला लेना है तो लेना है। तो ये वाक़या हुआ था, और उसको जो है ज़्यादा प्रोपेगेंडा मजहबी लिहाज से दिया कि ये कौन सा इस्लाम हो सकता है, ये कौन सा इस्लाम है कि रजब के महीने में आशरे हुरुम में हुरमत वाले महीने के ये लोग ख्याल नहीं करते हैं, ये अल्लाह रसूल की बात करते हैं, ये दीनदारी की बात करते हैं, ये इब्राहिमी मिल्लत की बात करते हैं, ये कहाँ से इब्राहिम अलैहिस्सलाम के टाइम से रजब की हुरमत है, इन्होंने हुरमत को बट्टा लगाया है, इन्होंने कुछ नहीं, ये दीनदार हो ही नहीं सकते, ये इस तरह पूरा प्रोपेगेंडा करके ना। तो बार बार जब ये सवाल कर रहे थे कि रजब के महीने में कैसे कर दिया, आशरे हुरुम की हुरमत को कैसे बट्टा लगा दिए, बताइए आपके यहाँ रजब का महीना क्या है। तो ये जब सवालात बार बार आए तो अल्लाह ताला ने कहा मैं ही जवाब देता हूँ। अब ये मेरे रसूल से बार बार सवाल कर रहे हो, तो ये सवाल का जवाब मुझसे लो पहले। तो उसका जवाब दिए कि यह सलून तो अन शहर हराम कताल फी, ये लोग आपसे अशर हुरुम के बारे में यानी हुरमत वाले महीने के बारे में पूछते हैं कि कताल फी, इसमें कताल करना कैसा है, यानी पूछने का अंदाज क्या था कि ये तो गलत है तो आप कैसे किए। तो कुल कितालुन फी है कबीर, आप बबांग दहल बोल दीजिए कि कितालुन फी है कबीर, इसमें यानी इस हुरमत वाले महीने में कताल करना बहुत बड़ा गुनाह है, नहीं करना चाहिए, गलती हो गई हमारे बंदे से कोई मसला नहीं, लेकिन इस गलती पे तो तुम इतना वाविला मचा रहे हो, तो हुरमत का बट्टा लग गया, एक आदमी मारा गया, जंग कैसे हो गई, हुरमत वाले महीने में जंग कैसे हो गई, ठीक है, लेकिन दूसरी तरफ ये भी तो देखो, वसद्दुन अन सबीलिल्लाह, अल्लाह के रास्ते से लोगों को रोकना नंबर एक, व कुफरुम बिही, और अल्लाह का इनकार करना नंबर दो, नंबर तीन, वल मस्जिदिल हराम, और मस्जिद हराम में लोगों को इबादत से रोकना नंबर तीन, नंबर चार, व इखराज अहलिही, और वहाँ के बाशियों को वहाँ से निकाल बाहर करना, ये चार जराम तो तुम्हारे भी हैं ना। अकबर इंदल्ला, अल्लाह के नज़दीक इससे बड़ा गुनाह है वो चारों का। तो अपने गरीबान में झांक के नहीं देखते तुम कि मुसलमान के क्या जुर्म था, किसी के यहाँ चोरी किए थे, किसी के बहन बेटे पे इज्जत डाल पे हाथ डाले थे, क्यों निकाले इनको घर से, क्यों मारे पीटे इनको, दो दो मरतबा हिजरत हबशा क्यों करना पड़ा इनको, बस यही तो कहते थे अल्लाह हमारा रब है और तुम्हारा क्या बिगाड़े थे, तुम अल्लाह के रास्ते से क्यों रोकते हो लोगों, मस्जिद हराम सब के लिए है तो फिर उसके मुसलमानों की इबादत क्यों नहीं करने देते, मुसलमानों से चाहते हो कि अशर हुरुम के वो हुरमत लिहाज करें लेकिन ये हम अशर हराम में उसकी इबादत नहीं करने देते हो, ये तुमको नहीं दिखता। तो अल्लाह ताला ने डांटा और एक एक जराम गिना दिए, फिर अल्लाह ताला ने आखिरी बार वल फितना तो अकबर मिन अल कत्ल, टॉप ऑफ दैट, फितना कत्ल से भी ज्यादा शदीद है। फिर आप मौलाना लोग से पूछे कि फितना माने क्या, फितना माने अल्लाह की जमीन पर गैरुल्लाह की हुकूमत, ये दुनिया का सबसे ज्यादा जो है गजब वाला मामला है कि मेरी जमीन पर कोई और हुक्मरानी कर रहा है, ये कैसे पॉसिबल, अला लहुल हुक्म, आगा रहो हुक्म का अख्तियार सिर्फ उसी को, सरवरी जेबा फकत उस ज़ात बेहिंता को है, हुक्मरान है एक वही, बाकी बुता ने आ सके। इसीलिए मैं तो अपने मानने और ये सुनने वालों को कहता हूं कि आप अकीदे के लिहाज से सवाल उछा लिए, सॉवरेंटी बिलोंग्स टू होम, हाकमियत किसकी, अल्लाह की आवाम की, तो चुपके से मत कही अल्लाह, दबांगे दहल कही अल्लाह, आप किसको हाकिम मानते हैं, एक मसला है उसमें अल्लाह का एक ओपिनियन है और दूसरे तरफ पूरी दुनिया की ओपिनियन है, आप किसको जो मानते हैं, पूरी दुनिया की आवाम इस बात पर कंसेंसस करने जा रही है कि अगर लड़का लड़की जो है रजामंदी के साथ अगर बुराई करे तो ये कोई जुर्म नहीं और अल्लाह ताला का तो जुर्म है, उसको कोड़े लगने चाहिए, आप किसको फेवर करें,
ये जो है बड़ा मसला है। वल फितना तो अशद्द मिन अल क़त्ल, फितना, क्योंकि अल्लाह की ज़मीन पर अल्लाह की जब हुकूमत कायम होगी तो उसका फ़ायदा क्या होगा आप जानते हैं। हुज्जत जो है 100% तब जा कर के कायम, वरना हुज्जत जो है 100% कायम नहीं होगी। बात समझ लीजिए, फर्स्ट मरतबा बोल रहा हूँ। तमाम रसूलों को क्यों भेजा गया? हुज्जत पूरी करने के लिए। हुज्जत क्या पूरी करने के लिए? कि गैर मुस्लिमों को बता दें या भटके हुए को बता दें कि भाई ये ज़िंदगी असल ज़िंदगी नहीं, असल ज़िंदगी आखरत की ज़िंदगी है, इधर से आ जाओ इधर तो आखरत में तुम्हारा मामला ठीक हो जाएगा। ये हुज्जत पूरी करना है। लेकिन ये हुज्जत पूरी करना सिर्फ जा कर के आप बोल दिए ना तो ये 50% मामला हुआ। इस्लाम चाहता हुज्जत पूरी होना 100%। वो 100% हुज्जत कब पूरी होगी? वो एक एग्ज़ाम्पल से समझिए। वो कैसे? जैसे एक बच्चा है, उस पे का हक भी है और उस पे फ़र्ज़ भी है कि वो पढ़ाई करे। UNO कहता है कि हर बच्चे का हक है कि 14 साल से नीचे है तो वो उसको पढ़ाई मिलनी चाहिए। इस्लाम कहता है कि उसका हक ही नहीं, उसका फ़र्ज़ है, उसको तलब इल्म फ़र्ज़ है, हक से बड़ा फ़र्ज़ होता है। तो मैं एक बात बता दिया, लेकिन ये है कि हर बच्चे का हक है, फ़र्ज़ भी है कि वो एजुकेशन हासिल करे, तालीम हासिल करे। तालीम के लिए क्या है कि उसको स्कूल जाना चाहिए। अब बच्चा अगर स्कूल जाता है तो बहुत अच्छा बच्चा है, नहीं जाता है तो बहुत बेकार बच्चा है। तो आप अगर बच्चे का आप एडमिशन करा दिए स्कूल में तो आप हुज्जत पूरी कर दिए कि बेटा मेरी ज़िम्मेदारी तो अदा कर दे, मैं फ़ीस भी अदा कर दिया तुम्हारी, तुमको एडमिशन भी करा दिया, तुम स्कूल से छूट के आते हो तो तुमको मैं खाना भी देता हूँ, तुम्हारी कॉपी किताब का भी इंतज़ाम कर देता हूँ। तो अब हम पढ़ो ना पढ़ो अब हम ज़िम्मेदार नहीं हैं, तुम ज़िम्मेदार, ये कहते हैं ना माँ बाप आमतौर से। तो ये हुज्जत पूरी हो गई कि अब बेटा तुम नहीं पढ़ेगा तो बड़े होकर के मुझको मत कोसना कि तूने पढ़ाया नहीं, मैं तुमको कॉपी किताब ये सारी चीज़ कलम कॉपी फीस वगैरह किताब यूनिफॉर्म सब दे दिया तुम पढ़। लेकिन अगर इसी के साथ साथ उस स्कूल के बगल में एक जुआ खाना भी, उसी स्कूल के बगल में एक बियर बार भी, उसी स्कूल के बगल में अगर एक फिल्म हॉल भी, उसी स्कूल के बगल में मार्केट प्लेस भी, उसी स्कूल के बगल में IPL का मैच भी हो रहा है, उसी स्कूल के बगल में बहुत सारी बुराइयों के रास्ते भी खुले हुए, और फिर आप अपने बच्चे को कहते कि बेटा जाओ पढ़ने के, और फिर वो बच्चा आपका जो गेट से जो उधर जाकर के IPL देखने लगता है या इधर से उधर चला जाता है नासमझी में, तो क्या सिर्फ बच्चे का कसूर है या माशरे का भी कसूर है जिसने स्कूल के इर्द गिर्द चारों तरफ से ये जो बच्चे के माइंड को डाइवर्ट करने वाली चीज़ को भी ला कर दिया? आधा कसूर बच्चे का है लेकिन आधा कसूर समाज का भी है ना कि स्कूल के बगल में तुमने हॉल क्यों खुलने दिए, शराब के भट्टी क्यों खुलने दिए, बियर बार क्यों खुलने दिए, जिना गड्ढे क्यों खुलने दिए, बच्चा को शैतान ने थोड़ा सा बहका या चला गया उधर। तो हर आदमी जीनियस आदमी कहेगा कि स्कूल के कम से कम जो है 40 कदम चारों तरफ जो है ये नहीं होने चाहिए वरना बच्चा बहकेगा। तो बच्चा बहकेगा तो बच्चे का भी कसूर है और स्कूल के बगल में ये सारे चीज़ के अलावा करने वाले के भी कसूर है। तो यही हाल जो है इस्लाम का भी, कि अल्लाह ताला कहता है कि गैर मुस्लिमों पर हुज्जत तो पूरी करनी है लेकिन ऐसा नहीं कि पता चला कि माहौल ऐसा हो कि बिल्कुल जो है बुराई की तरफ ले जाने वाला हो और लोगों को कहें कि बेटा जो है जिना नहीं करना चाहिए। एक नौजवान लड़का है, उसको हर तरफ जिना की दावत मिल रही है, जिना करना सस्ता है, शादी करना निकाह करना महंगा है, और फिर कह रहे हैं कि बेटा जिना हराम है। हुज्जत पूरी हो गई? हुज्जत कैसे पूरी हो गई? आप एक समाज बना के दीजिए जहाँ पे एक लड़के को अगर ज़रूरत हो तो निकाह करके अपनी ज़रूरत पूरी करे और जिना करने के ख्वाहिश करे तो उसको जो हज़ार प्रॉब्लम आए तब जाकर के हुज्जत पूरी होगी कि जिना हराम। खाली कह देने से कि सूद हराम है अब पता चला माशरा ऐसा बना के रखे कि सूद के बगैर कारोबार ही नहीं कर सकते। लड़की को देखना हराम है पता चला बगल में ऑफिस में बैठा के रखे दोनों तरफ। तो ये इस्लामी हुकूमत जो कायम होने की बात होती है वो क्या करेगी कि तमाम तरह जो है कि अल्लाह के तरफ आना जो है वो आसान करेगी और अल्लाह का बागी बनना मुश्किल करेगी, जिना को मुश्किल करेगी, निकाह को आसान करेगी, हलाल रोजी कमाने को जो है फैसिलिटेट करेगी और हराम कमाई को बैंड लगाएगी। वरना आज एक लड़की है सपोज, अगर वो हयादार है, बहुत पाक दामन है, बहुत अच्छी, उसको अगर 10,000 रुपया कमाने हैं तो उसको कितनी मेहनत करनी पड़ती है। कोई स्कूल में अगर जॉब भी करेगी तो वो 5 घंटा जो है 30 दिन अगर मेहनत करेगी, पढ़ाएगी जान की और लगा करके पढ़ने के बाद भी
तब जाकर उसको 10,000-15,000 रुपया जो है सैलरी मिलेगी। उसके लिए भी बॉस को खुश करो, प्रिंसिपल को खुश करो, पढ़ाई करो, सारे चीज़ के लवाज मान। और दूसरी तरफ एक लड़की है जो एक मरतबा जो डांस करती है और जो है 50,000 रुपया कमा लेती है, तो लड़कियां किधर जाएगी? देखते कि वो लड़की कितनी अकलमंद है कि एक मरतबा जो है महफिल में गई, थोड़ा सा डांस किए और पता चला लाखों रुपया कमा लिया, बम्बई में फ्लैट कमा लिया, अब मैं जो टीचर बन करके जो है चप्पल घसीट रही। तो उधर जाना आसान होगा या उधर से इधर आना आसान होगा? तो इस्लाम पहले ये सारे चोर दरवाजे बंद करेगा ताकि लोग हराम की तरफ मुंह ना मार सके। तो ये असल में इस्लामी हुकूमत की असल में बरकत होगी और तब जा कर के हुज्जत पूरी होगी। ये इस्लाम में जो है कि शादीशुदा अगर जिना करे तो उसको रजम कर दो, तो ऐसा लगता है अगर अभी रजम लागू हो जाए तो 50% लोग निकल जाएंगे दुनिया से। तो इस्लाम जब आएगा ना तो ये सारे चोर दरवाजे बंद कर देगा, जिना के कम से कम मौके जो है रहेंगे। फिर उसके बाद कोई बहुत ही ज्यादा जो है जिद्दी किस्म का होगा तो ही जाकर के वो जिना की तरफ मुड़े, वरना उसके जायज़ मुतलबात जायज़ तरीके से पूरे हो रहे हैं तो क्यों नहीं कर रहे? हलाल रास्ते सारे ओपन रहेंगे तो क्यों हराम में मुंह मारेंगे? और हराम रास्ते स्ट्रिक्टली मना होंगे। रोजी कमाने में आप देख लीजिए बड़ा सा उसूल रहेगा, पैसा पैसा नहीं कमाएगा, सेठ बैठे बैठे जो पैसा कमा रहा नहीं, मनी बिगेट्स मनी हराम, दादा सब मेहनत करो सब बराबर। नंबर दो, धोखाधड़ी से पैसा नहीं कमा सकते। नंबर तीन, लक बाय चांस से पैसा नहीं कमा सकते, जुआ खेल के नहीं कमा सकते। नंबर चार, सूद पे दे करके पैसा नहीं कमा सकते। नंबर पाँच, इंसान के कमज़ोरी को ब्लैकमेल करके पैसा नहीं कमा सकते, जैसे सेक्स जो है इंसान की कमज़ोरी है, सेक्स के जरिए पैसा नहीं कमा सकते। इंसान जो है दुनिया के बीटर फैक्ट ऑफ लाइफ जो है, जो दुनिया के झमेले हैं उससे वो बाहर भागना चाहता है, उसके लिए वो नशा कर लेता है, तो नशा के ज़रिए पैसा नहीं कमा सकते। ये सारे बंद कर दे चैलेंज, और उसके बाद कहता कि मेहनत करो, तिजारत करो, पैसा कमाओ, तो आप इसमें कितना लोग बढ़ जाएंगे? तो इस्लाम तब जाकर के अगर कोई आदमी हराम काम करता है तो जाकर के उस पर हुज्जत पूरी हो। तो ये मैं आपको बताया कि इस्लामी जो बरकात है, जो हुज्जत पूरी करना है कि रसूलों को भेजा गया हुज्जत पूरी करने के लिए, हुज्जत पूरी हो ही नहीं सकती जब तक इस्लामी हुकूमत कायम ना। इसीलिए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है शुरू दिन से जो है जिना की सज़ा जो है रजम नहीं किया, जब पूरा सोसाइटी कायम कर दिए और उसके बाद जो है कि अगर किसी ने किया तो उसको रजम किया। और उसमें भी देखिए हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दौर में एक मरतबा कहसाली का ज़माना आ गया, लोगों के खाने के लाले पड़ गए, और फिर उस ज़माने में किसी ने चोरी किया तो हाथ नहीं काट, क्योंकि भूखा अगर भूख की वजह से चोरी करेगा तो कैसे हाथ काट देंगे? हाँ, आप पेट भर दीजिए उसका और फिर भी ज़बरदस्ती चोरी करे तो हाथ काटिए। तो ये असल में हुज्जत पूरी करें। हमारे कॉलेज वगैरह में कुछ मसला हो जाता है, दूसरे का मैं काउंसलिंग भी करता हूँ, वो आते रहते हैं, ये इसका अफेयर हो गया, उसको लेके भाग गया, ये हो गया, वो हो गया, और फिर सारे मीटिंग के लिए बैठते हैं, मौलाना आप गया, ये कैसे हो गया, आप तो दुनिया भी पढ़ाते हैं ये। मैं कहता क्या हो गया, आग और पेट्रोल को एक जगह जमा कर देते हैं और फिर दुआ करते हैं कि अल्लाह आग ना पकड़े, तो आग नहीं पकड़ेगी। 20 साल के बॉयज गर्ल्स को अगर एक साथ आप बैठा दीजिए बेंच में और फिर कहें कि दोनों में अफेयर ना हो, कैसे नहीं होगी? ना हो तो ताज्जुब की बात है, हो जाए तो कोई ताज्जुब की बात है, ये आप लोग की गलती है। तो इस लिहाज से जो है हुज्जत पूरी करना ये ध्यान में बैठा लीजिए कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हुज्जत पूरी किए हैं वो आला दर्जे का पूरी किए हैं, कि पूरा एक समाज ऐसा है, पूरा एक सिस्टम बना के दिए जहां पर जो है बुराई की तरफ जाना मुश्किल था और नेकी की तरफ आना आसान था। तब कहे अब हुज्जत पूरी हुई, अब कोई गलत करेगा तो मैं वर्ष पनिशमेंट दे। तो ये असल में है हुज्जत पूरी का। वल फितना तो अकबर मिनल कत्ल, तो फितना जो है ये तो कत्ल से भी ज़्यादा शदीद है। वला यज़ालून युकातिलूनकुम हत्ता यरुद्दूकुम अन दीनकुम इन इस्तताउ, और ये लोग हमेशा तुमसे क़िताल जारी रखेंगे यहाँ तक के तुम लोगों को तुम्हारे दीन से फेर दें अगर इनका बस चले तो। कोई म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग की बात नहीं, इनका बस नहीं चल रहा इसकी वजह से जो है मुसालहत की बात कर रहे हैं, वरना इनकी ख्वाहिश क्या है?
ये कंटिन्यू ताकत के बेस पे तुमको दीन से फेर दें। लेकिन वमैयर तदिद मिनकुम अन दीनही, कान खोल के सुन लो, जो कोई भी अपने दीन से फिर जाएगा तुम में से, फयमुत, अब वो मर गया, वह हुआ काफिरुन, दरहाले के वो काफिर के काफिर रहा, तो फौलाए का हबतत आमाल होम, तो यही लोग हैं जिनके आमाल हब्त हो जाएंगे, बर्बाद हो जाएंगे, फिर दुनिया वाल आखरत, दुनिया में भी और आखरत में भी, अब औलाए का साबुन नार, यही लोग आग वाले होंगे, उनफिया खालदून, इसमें हमेशा हमेशा रहेंगे। तब आप समझ, यहाँ पर इर्तदाद क्या है, ऐसा नहीं कि जाकर के फिर वो राम राम करने लगेगा, यहाँ पर मुराद क्या है कि जिसको भी है इस कलमा पढ़ा है लेकिन आउट बाहर के प्रेशर के वजह से इस्लामी मिशन से समझौता करके घर में बैठ गया, तो समझिए कि वो मुर्तद हो गया। अब आप सोच रहा है कि जो है इस्लाम का मुतालबा आ रहा है कि निकलो तबूक, नहीं निकल रहे हैं और फिर भी हमको इनाम मिले नमाज पढ़ने का, तो अल्लाह ताला का तुम्हारे सारे अमाल बर्बाद हो गए, हम फी अखाल, तो फिर जाएगा कौन जन्नत में? तो अल्लाह ताला का सुनो, इन्नल्लदीन आमनो, बेशक वो लोग जो ईमान लाएं, वल्लदीन हाजरो, और वो लोग जो हिजरत किए, वजाहदु फी सबीलिल्लाह, और अल्लाह के रास्ते में जिहाद किए, उलाएके यरजून रहमतल्ला, ये लोग हैं जो सही उम्मीदवार हैं अल्लाह की रहमत, यानी ये सारे काम करेंगे वक्त आने पर, तब अल्लाह के अगर रहमत को उम्मीदवार हो तो तुम ऑनेस्ट हो, तुम्हारे हक बनता है, वल्लाह गफूर रहीम, और ऐसे लोगों से अगर थोड़ी बहुत गलती हो जाएगी तो अल्लाह गफूर है रहीम। और जो अड़ गया कि नहीं, आप कितनी भी आया सुना दीजिए, हम तो उठने वाले नहीं हैं, तो अल्लाह ताला रख, तुम उम्मीद रखो तुम, और जाहिल लोग हैं ना कि खार है, बदकार है, डूबे हुए जिल्लत में, कुछ भी तेरे महबूब की उम्मत में, बख्शे बख्शाए, तो खार बदकार रहोगे तो फिर वही अंजाम दो। यसअलूनक अनिल खम्र वल मैसिर, लेकिन आज आयात बहुत ज़बरदस्त आएंगी और चार रकात के बाद जाने वालों के लिए बहुत नुकसान होगा। तो आज जुमा का दिन भी है, आज कोशिश कीजिए कि आज जो है ये शादीशुदा लाइफ के बारे में बहुत ज़्यादा जो है अहम मालूमात आने वाली है, तलाक़ के मसाइल, हैज़ के मसाइल, इद्दत के मसाइल, ये सारी चीज़ें, और ये हर फैमिली मेम्बर को जानना बहुत ज़रूरी है। तो अगर आज कुर्बानी दे सकते देखें, नहीं तो वीडियो बन रही है तो बाद में वीडियो भी देखें। यसअलूनक अनिल खम्र वल मैसिर, ये लोग आपसे पूछते हैं शराब के बारे में, अजुआ के बारे में। देखिए जैसे इस्लाम अंदर आया ना, वैसे उनको लगने लगा ये शराब तो गलत चीज़ है, जुआ भी गलत चीज़ है, तो मना नहीं हुआ तो चलो पूछ लेते हैं। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और पूछे कि ये शराब और जुए के बारे में क्या हुक्म है या रसूलुल्लाह? तो कुल फीमा इस्मुन कबीर, तो अल्लाह ताला ने जवाब दिया कि आप कहिए कि इन दोनों में जो है बहुत बड़ा गुनाह है, जुआ खेलने में भी और शराब पीने में भी। व मुनाफ़ा लिन्नास, लेकिन लोगों के लिए कुछ फ़ायदे भी हैं। लेकिन वइस महमा अकबर मिन नफ़ेमा, लेकिन इन दोनों का गुनाह बड़ा है इसके नफ़े से। तो एक उसूल दे दिए कि दुनिया में जब दो चीज़ में टकराव हो जाए तो जो ज़्यादा हो अच्छी तो उसको ले लेना। वयस अलून का माजा यूनफिकून, तो शराब जो है ये लोग एडिक्टेड थे, तब ये लोग जो है पीने के लिए तो शराब ही इस्तेमाल करते थे, पानी तो सिर्फ धोने होने के लिए इस्तेमाल करते थे, तो अचानक जो है बैंड नहीं लगाया जा सकता था, वरना जो है फिजिबल नहीं हो पाता। तो तीन स्टेज में अल्लाह ताला ने शराब को हराम किया, पहले से इशारा कर दिया कि इसमें फ़ायदा कम है नुकसान ज़्यादा, अकलमंद के लिए इशारा कर, लेकिन हम मना नहीं किए अभी, लेकिन जो समझदार हो समझ गए, अब जो अच्छे अच्छे साहबा कराम तो छोड़ दिए, नहीं बहुत सारे लोग पीते रहे। फिर सूरह निसा में अल्लाह ताला ने एक और इशारा कि जो लोग नमाज पढ़ते हैं तो शराब नशे की हालत में नमाज के करीब ना आए। अब नशा तो कम से कम 3-4 घंटा तो रहता है, तो आप जो है असर के जहर के बाद तो आप नहीं पी सकते, वरना असर नहीं पढ़ पाएंगे, असर बाद नहीं पी सकते, मगरिब नहीं पढ़ पाएंगे, मगरिब पीने के बाद नहीं पी सकते, ईशा नहीं पढ़, बस ईशा बाद आप पी सकते हैं ताकि फजर तक ख़त्म हो जाएगा, या फजर बाद पी सकते हैं असर तक ख़त्म हो जाएगा। तो अल्लाह ताला ने वहाँ पर भी इशारा दे दिया कि जिसको भी नमाज से मोहब्बत है तो नमाज के करीब ना आए नशे की हालत, इसमें भी अकलमंद के लिए इशारा काफ़ी है। उसके बाद भी जब बात समझ में नहीं आई तो फिर सूरह मायदा में अल्लाह ताला ने कहा कि क्लियर कट बोलना पड़ेगा, तो या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन्नमल ख़म्रु वल मैसिरु वल अंसाबु वल अज़लामु रिज़्सुम मिन अमलिश शैतान फ़ज्तनिबूहु लअल्लकुम तुफ्लिहून, ये सब शैतानी काम है, बाज़ आते हो कि नहीं आते हो, क्यों नहीं बात समझ में आती? लेकिन तदरीज मलहूज है, यही तरबियत में भी होना चाहिए। तो यहाँ पर अल्लाह ताला ने जो है सिर्फ इशारा किया। वयसअलूनका मादा युनफिकून,
और ये लोग फिर सवाल करते हैं कि कितना खर्च करें, कोई लिमिट होना चाहिए। ज़कात का तो लिमिट है 2.5%, लेकिन सदकात का तो कोई लिमिट ही नहीं लग रहा। खर्च करो, खर्च करो, खर्च करो, कितना करें। तो अल्लाह ताला ने भी कहा कि ये बंदा भी जो है तो ऐसा जुमला बोले कि पूरा जो है कवर कर ले। कुलिल आफ है मोहम्मद से, आप इनको जवाब दीजिए, जो भी ज़रूरत से ज़ायद हो खर्च करना। ज़रूरत से ज़ायद कहाँ रखते हैं? बैंक में। मैं कहता हूँ कि बैंक ऑफ इंडिया में मत रखो, डिवाइन बैंक में रखो। बैंक ऑफ इंडिया के बजाय बैंक ऑफ अल्लाह में रख दो। यहाँ तो मुश्किल से जब 5% मिलेगा, वहाँ तो 700% ज़्यादा मिलेगा। यहाँ तो गारंटी नहीं है, ये बैंक करप्ट भी हो सकता है, वहाँ तो करप्ट नहीं होगा। यकीन है, अकीदा दुरुस्त है, रख दो वहाँ। अकीदा में कमज़ोरी है तो कोई मसला नहीं, स्ट्रॉन्ग करो उसको ईमान से, कुरान से। और ये बात समझ लीजिए कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने अजवाज मुतहरात को भी ये सब जो है बात हैमर करते थे। एक मरतबा का वाकया है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यहाँ एक तोहफे में जो है बकरी आई, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको ज़बह किए, और फिर ज़बह करके बोले कि इसको बनाओ खाना होना, मैं तो काट के रख दिया हूँ और मैं थोड़ा सा बाहर का काम निपट के आता हूँ, जोहर के टाइम में खाना बनेगा तो खाएँगे। तो चले गए। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला ऐसी दिलदार थी तो फौरन पूरे बकरे को जो है पड़ोस उड़ोस में बांटती चली गई, दो दो बूटी, चार चार बूटी देती चली गई, और जोश में आए तो बांटती चली गई। अब ख्याल रहा नहीं, लेकिन वो अगला दस्ता जो था पांव खाली एक बचा कर रख ली थी पहले साइड में, और जोश में आए तो पूरा ही बांट। जब देखा अरे ख़त्म, नौकरानी सब बोले कि अरे सब बट गया। अरे तो मोहम्मद ससर आएंगे तो क्या? कोई बात नहीं, आने। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए, वो भी ज़बह करके गए थे तो उनको भी जो है याद तो था कि आज तो अच्छा खाना है। बोले कि जो है कुछ बचा बकरी में, तो बड़ी शर्माते और माते जो हैं बोले कि या रसूलल्लाह, तो बढ़ते बढ़ते जो है याद ही नहीं रहा, पूरा ही बढ़ गया। और तो अच्छा हुआ कि वो मैं अगला दस्ता आपके लिए, मुझे पसंद मालूम है कि आपको पसंद है, तो बचा के रख ली थी, तो वो बचा हुआ वरना पूरी बकरी बढ़ गई। तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अरे तुम जो इतना शर्मा क्यों रही हो, अपने आप को ऐसा गिल्टी क्यों फील कर रहे हो? तुम ये बोलो कि पूरी बकरी बचा ली तूने सिवाय अगले दस्ता के, कि ये जो हम अभी खा लेंगे तो ये तो कंज्यूम हो जाएगा, जो तुम बांट दिए हो वो हमारी आखिरत में बचा रहेगा, तो तूने पूरी बकरी बचाई है सिवाय अगले दस्ता के। तो ये असल तरबियत का जो है 90 डिग्री जो है उलट। इस तरह आप तरबियत करेंगे, अपने बच्चों को तालीम देंगे, तब जाकर के अकीदा बैठेंगे ना। वरना अल्लाह एक है कौन नहीं जानता, लेकिन अल्लाह एक है, फिर उसका अल्लाह रज़ाक है, अल्लाह हाकिम है, तो फिर उस पर जो है उसके हिसाब से अमल भी होना चाहिए ना। तो यसअलून का मादा युनफिकून कुलिल अफ, कहते कितना खर्च करें, जितना ज़रूरत से ज़ायद हो उसको खर्च कर दो। कज़ालिका युबय्यिनुल्लाहु लकुम आयात लअल्लकुम ततफक्करून, तो इस तरह अल्लाह ताला तुम्हारे लिए आयात को वाज़े करता है ताकि तुम गौर व फिक्र से काम लो। फिर दुनिया वल आखरत, दुनिया की ज़िंदगी में भी और आखरत की ज़िंदगी में। वयसअलूनका अनिल यतामा, और ये लोग यतीमों के बारे में आपसे पूछते हैं। कल मैं आपको बताया था कि 14 जगह आया है यसअलूनका, यसअलूनका, ये लोग आपसे पूछते हैं। तो सूरह बकरा ही में ज़्यादा है यतीमों के बारे में। मक्की कुरान में बहुत हार्ड सेंटेंस आए थे, सूरह अनाम में भी आए हैं, सूरह बनी इसराइल में भी आए हैं कि वला तकरबू माल यतीम, यतीम के माल के करीब भी मत फटकना। अब मेरा भाई का इंतकाल हो गया है, मेरा भतीजा अगर ये यतीम है सपोज, तो यकीनी बात है कि मैं उसके माल के करीब नहीं फटकूंगा। मेरे भाई का कारोबार है, मैं नहीं संभालूंगा तो कारोबार तो ख़त्म हो जाएगा, तो फिर वो खाएगा क्या? लेकिन पता चला कि कुरान तो कह रहा करीब भी मत जाओ, तो क्या हाथ ना लगाऊँ क्या? मामला कन्फ्लिक्ट हो रहा था। और ये सब आए तो नाजिल हुई तो सहाबा के राम तो जो है चूल्हा चक्के सब अलग कर दिए उनका, यतीमों का। भाई तुम्हारा माल तुम्हारे हवाले, तुम अपना गोश्त ला अपना पका, इसका अलग बनेगा। उसके वजह से यतीम बच्चे परेशान होने लगे, हम लोग अछूत हैं क्या? हमारे माल में जो है चचा खाते ही नहीं है, हमारे माल को हाथ ही नहीं लगाते हैं, दूरी दूर रहते हैं, हमारा क्या प्रॉब्लम है? तो ये प्रॉब्लम जो क्रिएट होने लगा तो सवाल उठा, या रसूलल्लाह ये तो यतीम तो हमारे घर का हिस्सा है, इनके कारोबार को अगर देखभाल नहीं करेंगे, बिजनेस नहीं करेंगे तो ख़त्म हो जाएगा। और घर में अगर जो है उनकी भी फैमिली हमारी भी फैमिली है, एक जगह खाना बनेगा तो कम खर्च होगा, और अलग अलग खाना बनेगा तो ज़्यादा खर्च होगा। तो फ़ायदा तो इसमें कि एक जगह बने, लेकिन कुरान में आएगा वला तकरबू माल यतीम, करें क्या? तो अल्लाह ताला ने कहा तो वयसअलूनका अनिल यतामा, ये लोग आपसे यतीमों के बारे में सवाल करते हैं,
तो अल्लाह ताला ने कहा कुल इस्लाहुल लहम खैर, उनके लिए जो उनके लिए बेहतरी हो वो काम करें। अगर मिला करके खाना बनने में यतीम को फ़ायदा हो रहा है तो मिला के खाना बना, अगर अलग बनने में उसका फ़ायदा नज़र आ रहा है तो अलग बना, जो उनके हक में बेहतर हो वो करो। वाइन तो खा ले तुम फैखवान को, अगर तुम उनके माल को मिला करके एक साथ कमाते हो खाते हो तो वो तुम्हारे भाई हैं। यानी वो जो कहा गया था यतीम का माल करीब ना जाओ, वो सिंसियरिटी को ज़ाहिर करना था, वरना करीब जाना हराम नहीं है। यानी जिस मामले में यतीम का फ़ायदा हो रहा हो ना वो स्टेप तुम उठाओ, वरना वो तो तुम्हारे भाई हैं। वल्लाहु यालमुल मुफ्सिदा मिनल मुस्लिम, लेकिन ये भी जानो कि अल्लाह खूब जानता है कि मुस्लिम में से मुफ्सिद कौन है, कौन यतीम के माल में अपना माल मिलाएगा ताकि अपना फ़ायदा करे। जैसे आपके पास भी एक बाग है और आपके भाई के पास भी एक बाग है, लेकिन आपके भाई के पास हापुस आम का बाग था और आपके पास जो है दशहरी का था। हापुस महंगा बिकता है, दशहरी कम बिकता है, और आपका भाई इंतकाल कर गया था। अब यतीम का जो है बाग जो है भतीजा का, तो आप ही देखभाल करेंगे, आपकी भाभी तो नहीं करेगी, व्यापारी से जो डील आप ही करेंगे। तो आप यकीनी बात है हापुस आम 100 रुपये है, दशहरी आम 50 रुपये हैं, तो आपने कहा कि नहीं दोनों बाग तो मिला करके आम तोड़ो लाओ और एक साथ बेच देते हैं और दोनों 50-50 कर लेंगे, इसमें घाटा किसका हुआ? उसका हुआ ना, उसका 100 रुपये वाला आम था और आपका जो है 50 रुपये वाला था, तो आपका 75 रुपये दोनों को बराबर बराबर हो गया, तो आपका 25 रुपये का फ़ायदा हो गया, उसका 25 रुपये का नुकसान हो गया। तो अल्लाह ताला ऐसा मत करना, हम जानते हैं कि मुस्लिम कौन है मुफ्सिद कौन है। लेकिन अगर ये है कि कोई होटल वगैरह है और दोनों भाई मिल कर जो है होटल चला रहे थे, एक भाई का इंतकाल हो गया, अब होटल बहुत अच्छी चल रही है, लेकिन अगर उसको डिवाइड कर देंगे तो हो सकता है दोनों होटल पर असर पड़ जाए। तो ऐसा लगता है कि नहीं, किसी को पता ना चले भाई का इंतकाल, होटल नाम से चल रहा है, एक नाम है उसका, ब्रांड चल रहा है, और उसका जो इनकम आ रहा है वो 50-50 हो रहा है, तो कोई मसला नहीं। तो अल्लाह तबारक तआला ने फरमाया कि जो स्टेप जो है यतीम के हक़ में बेनिफिट हो वो तुमको उठाना है, वरना मैं जानता हूँ कि कौन किस नियत से मिला रहा माल। वलौ शा अल्लाह लअनतक, मगर अल्लाह ताला चाहता तो तुमको जो मुसीबत में मुब्तला रखता, यानी बोल देता कि करीब नहीं जाना। इन्नल्लाह अज़ीज़ुन हकीम, बेशक अल्लाह ताला ज़बरदस्त है और हिकमत वाला है। अब यहाँ से जो है सोशल वैल्यूज़, आयली प्रोग्राम, फैमिली लॉज, इस्लाम कहता है कि दुनिया में जो है ना इस्लाह एक ही फार्मूले पे हो सकता है। अब वो क्या है कि ख़ानदान को ठीक कर दो, पूरी दुनिया में इस्लाह हो जाए। वो क्या, कैसे? कि जैसे एक शहर है, एक शहर में अगर जो है 1000 आदमी हैं, तो यकीनी बात है कि यहाँ पर अगर एक ख़ानदान में 10 लोग रहते हैं तो 100 ख़ानदान को अगर आप ठीक कर देंगे तो 1000 पूरा शहर ठीक हो जाएगा। तो पहले ख़ानदान को ठीक कर दो तो पूरा शहर ठीक हो जाएगा। ख़ानदान को ठीक करना बनिस्बत शहर के ठीक करने का आसान है, और ख़ानदान को ठीक करने के लिए सिर्फ 3 स्टेप आप उठा लीजिए, ठीक हो जाए बस मात्र। पहले नंबर पर कीजिए कि हर इंडिविजुअल आदमी को कैरेक्टर वाला बना लीजिए, ना सामो सलात का पाबंद हो, हराम हलाल का पास लिहाज करने वाला हो, वक्त का पाबंद हो, वादे का पक्का हो, यानी हर आदमी जो है एक ऑनेस्ट मुसलमान हो। अब फिर ये ख़ानदान जो है ये मिक्स होता है, वो 3 डायमेंशन से जो है लोग जुड़ते हैं, ये 3 डायमेंशन ठीक कर दीजिए आपका ख़ानदान ठीक हो जाएगा। लेकिन आदमी परफेक्ट होना चाहिए। आदमी कैसे परफेक्ट होगा? नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात। लेकिन जब आदमी ठीक हो गया तो उसको जुड़ना है, मर्द है तो उसको औरत से जुड़ना है, औरत है तो मर्द से जुड़ना है। 3 डायमेंशन खाली ठीक करना। आप नंबर एक, कोई भी लड़का है तो उसको एक लड़की चाहिए, कोई लड़की है तो उसको लड़का चाहिए, शौहर बीवी चाहिए। तो ये दोनों शौहर बीवी जो है इन दोनों के अंदर बाउंड ऑफ लव जो है बहुत मजबूत हो जाए और वो दोनों एक दूसरे के हकूक को फ़राइज़ को अदा कर दें तो बेहतरीन एक डायमेंशन मजबूत हो जाएगा। यानी शौहर बीवी में लचक नहीं होना चाहिए, दोनों एक दूसरे का एहतराम करें, एक दूसरे से मोहब्बत करें, एक दूसरे के हकूक को फ़राइज़ को अदा करें, और ये बिल्कुल परफेक्ट कर लो इसे शौहर बीवी। कुरान हदीस से मालूम कर लो, शौहर हो तो बीवी के हकूक क्या है, बीवी है तो शौहर के हकूक मालूम कर लो, शौहर बीवी का रिलेशन को बेहतरीन स्ट्रॉन्ग कर लो। नंबर दो, इसी शौहर बीवी के मिलने से कुछ बच्चे पैदा होंगे, 5 होंगे 6 होंगे जो भी होंगे, इस्लामी हिसाब से तो 5-6 होने चाहिए। तो ये दूसरा डायमेंशन हो गया कि 5-6 बच्चे या माँ बाप, तो माँ बाप और औलाद का रिलेशन मजबूत कर दो जो इस्लाम ने बताया है।
वालदैन के हुकूक क्या हैं, औलाद के हुकूक क्या हैं, बैठ करके मालूम कर लो और उसके हिसाब से अमल कर लो। तो ये दूसरा डायमेंशन मजबूत हो जानी चाहिए। फिर तीसरा एक डायमेंशन क्या है कि पाँच छः जो औलाद हैं जो भाई बहन कहलाते हैं, तो ये भाई बहन में जो है स्ट्रॉन्ग रिलेशन होने चाहिए, रहमी रिश्ते वाला। यानी अल्लाह ताला जो है माँ बाप जो है छः औलाद को पढ़ा लिखा करके सबके शादी ब्याह कर देंगे, घर बसा देंगे, लेकिन किस्मत तो नहीं देंगे। किसी की अच्छी किस्मत होगी, किसी की बुरी होगी। छः को कारोबार भी करके दे दिए फिर भी कोई कारोबार में आगे निकल जाएगा, किसी का धंधा मंदा पड़ जाएगा। तो इस्लाम कहता है कि जो भाई बहन आगे निकल जाए वो पीछे रह जाने वाले भाई बहन का ख्याल रख ले, गिरने वाले का सहारा दे दे। तो ये तीन डायमेंशन आप सही कर लीजिए, आपका खानदान मजबूत हो गया। फिर तो क्या, कज़िन वगैरह उनको तो बस त्यौहार वगैरह पे या मुसीबत वगैरह में आप गिफ्ट भेजते रहिए, ठीक रहेंगे। यही तीन का रिलेशन मैन देता, ये तीन हो गया आपका जो खानदान मजबूत हो गया। खानदान मजबूत जितना ज़्यादा हो गया माशरा आपका ठीक हो गया। अब माशरे का नाम जो मुल्क है, मुल्क का नाम जो दुनिया है। तो पहले नंबर पर अल्लाह ताला ने शादी किया है कि शादी ऐसे लोगों से होनी चाहिए कि जिसमें मेल मोहब्बत की पॉसिबिलिटी ज़्यादा हो, और जिससे आपको लगे कि मेल मोहब्बत नहीं हो पाएगी ना तो शादी मत करो, क्योंकि शादी का मकसद है मेल मोहब्बत। तो वला तनकहुल मुशरिकात हत्ता युमिन्ना, तो ऐ मुसलमानों तुम लोग मुशरिका औरत से जो है निकाह मत करो, हत्ता युमिन्ना, यहाँ तक के वो लोग ईमान ले आए। यानी औरतें जो है ईमान वाली जब तक ना हो तो मुशरिका औरत से निकाह हराम है। वला अमतुम मोमिनतुन खैरुम मिन मुशरिकतिन वलव अजबतकुम, एक मोमिना बांदी क्यों ना हो, लॉन्डी क्यों ना हो, वो ज़्यादा बेहतर है उस मुशरिका से, गरजे वो कितनी पसंदीदा क्यों ना, कितनी खूबसूरत क्यों ना। काली कलौटी अगर मोमिना है वो ज़्यादा बेहतर है तुम्हारे। अवला तुनकहुल मुशरिकीन हत्ता युमिनू, और ए मुसलमानों तुम लोग मुशरिकों की निकाह में मत दो अपने बेटी बहनों को, हत्ता युमिनू, यहाँ तक वो ईमान वाले ले आए। वला अब्दुम मोमिनन खैरुम मिन मुशरिकिन वलव अजबकुम, एक मोमिन गुलाम ज़्यादा बेहतर है उस मुशरिक से, गरचे वो तुमको कितना अच्छा लगता हो। क्यों, उलाएक यदून इलन्नार, क्योंकि ये लोग आग की तरफ पुकारने वाले हैं, यानी जहन्नम की तरफ ले जाने वाले हैं। अब अल्लाह यदू इलल जन्ना, जबकि अल्लाह ताला तुमको जन्नत की तरफ पुकारता है, और लाइफ पार्टनर का तो असर रहता ही रहता है। अवल मग़फ़िरा, और अल्लाह ताला मग़फ़िरत की तरफ पुकारता है बिज़्नी अपने इज़्न से। वयुबय्यिनु आयातिही लिन्नासि लअल्लहुम यतज़क्करून, तो अल्लाह ताला बयान करता है अपनी आयात को लोगों के लिए ताकि वो नसीहत हासिल। तो यहाँ पर अल्लाह ताला ने शादी ब्याह में कह दिया कि मुशरिका से जो है शादी नहीं, और मुशरिक मर्द से भी मुस्लिम लड़की की शादी नहीं। क्यों नहीं होगी, क्योंकि वो शिर्क करेगी तो मुसलमान को जान चलेगी। ये तौहीद परस्त वो शिर्क परस्त कैसे चलेगा, दोनों का ज़मीन आसमान का पैर है। लिहाजा डेली लड़ाई होगी, मेल मोहब्बत नहीं रहेगी, तो अल्लाह ताला ने कहा पहले बैंड कर दो यह शादी ना हो। लेकिन मुशरिका से धोखा मत खा जाइएगा, कि बहुत सारे आलिम से पूछेगा कि मुसलमानों में से फ़लाँ व ख़ानदान वाले जो हैं वो फ़लाँ टाइप के जो है शिर्क करते हैं, तो उनसे शादी जायज़ है क्या, तो उनसे शादी जायज़ है। शिर्क करने वालों से शादी जायज़ है, मुशरिक से शादी जायज़ नहीं। ये अजीब था आपकी बात, नहीं तो ये बात जान लीजिए, शिर्क करने वाले जो हैं उनसे शादी जायज़ हो सकती है, मुशरिका से शादी जायज़ नहीं। मुशरिका क्या है, एक इस्तिलाह है, वरना आप जो है ये जब शरीयत ऊपर डेवलप हुई तो सूरह मायदा में अल्लाह तबारक व ताला ने अहले किताब की औरतों से शादी को जायज़ करार दिया, जबकि अहले किताब के बारे में जानते हैं कि दुनिया का सबसे बदतरीन शिर्क कोई अगर करता है तो वह नसारा लोग करते हैं, वो तो डायरेक्ट ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बेटा बोलते हैं, तो सबसे बदतरीन। लेकिन अल्लाह ताला ने कहा कि नसारा की लड़की से शादी कर सकते, तो इस लिहाज से वो जो मुशरिक जो आया है वो इस्तिलाही माने में आया है, ये जो मक्के के मुशरिकीन थे। वरना जो अहले किताब की जो है, चाहे वो यहूदी लड़की हो या नसरानी लड़की हो, उससे कोई भी मुसलमान लड़का शादी कर सकता है, ठीक है। तो उस लिहाज से अगर अहले किताब की कोई लड़की है उससे शादी हो सकती है, तो मुसलमानों में से कोई फैमिली है और उसको अगर किसी लिहाज से जो है थोड़ी बहुत शिर्क की जो बू आती है तो उससे भी शादी होगी, उसमें कोई मसला नहीं। लेकिन अहले किताब के लड़के से मुसलमान लड़की की शादी नहीं होगी, तो क्यों नहीं होगी,
अहले किताब की लड़की को शादी करके लाना जो है मुस्लिम घर में इसलिए जायज़ करार दिया गया है क्योंकि मेल मोहब्बत में मज़हब जो है प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करेगा। क्यों क्यों नहीं करेगा, क्रिएट करेगा? वो इसलिए कि वो लड़की अगर नसारा है या यहूदी है, जो भी है, अगर वो शादी होकर के आती है हमारे घर में तो वो किस पे बिलीव करती है? यहूदी होगी तो मूसा अलैहिस्सलाम को रसूल मानती है, नसारा होगी तो ईसा अलैहिस्सलाम को मानती है, मरियम अलैहिस्सलाम को मानती है। वो जैसे ही मरियम अलैहिस्सलाम के नाम लेगी हम अलैहिस्सलाम लगाएंगे, और मूसा अलैहिस्सलाम के नाम लेगी हम अलैहिस्सलाम लगाएंगे, क्योंकि मूसा अलैहिस्सलाम बहुत ग्रेट थे, हम भी कहते ग्रेट थे, हम भी उनको हीरो मानते हैं, हम भी आप बहुत इज्जत देते हैं, हमारा भी उन पर ईमान है। तो उसका दिल जो है हमारा, उसका दिल मिलेगा कि नहीं मिलेगा, और फिर हमारे घर में आकर के उसका कन्फ्यूज़न दूर होगा कि नहीं होगा? कम से कम एटलीस्ट हमारे किसी भी एक्टिविटी से उसको झटका तो नहीं लगेगा कि देखो हम जिसको इज्जत देते हैं ये लोग इज्जत ही नहीं देते। मरियम अलैहिस्सलाम के ताल्लुक से जितना कुरान ने उनका जो है कैरेक्टर को साफ़ किया है उतना तो किसी ने नहीं किया है। तो कुरान हम जब देंगे सूरह मरियम पढ़ो तो वो तो चौंक के रह जाएगी, अच्छा हमारे मरियम के बारे में कुरान में इतना अजीम लेडी बताया गया। तो इस लिहाज से अगर कोई यहूदी लड़की आती है, नसरानी आती है, तो मूसा अलैहिस्सलाम का जिक्र तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज़्यादा पाएगी नाम में, तो लिहाजा उसका कन्फ्यूज़न बहुत ज़्यादा चांस के दूर हो जाए। और अगर वो ज़िद पाड़ी भी रहे तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, आराम से मामला चलेगा, बच्चा जो है वालिद का होगा। लेकिन अगर जो मुस्लिम लड़की यहूदियाँ कह जाती है या नसरानी कह जाती है, तो ये जब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेगे तो क्या मैं रसूल ही नहीं मानता, कुरान का नाम लेगे मैं कुरान ही नहीं मानता, तो फिर जन्नत नहीं पाए। क्योंकि हर लड़का लड़की का अपना मजहब बहुत प्यारा है, तो अल्लाह ताला ने कहा जहाँ निभ सकता है वहाँ मैं गुंजाइश दे रहा हूँ, जहाँ नहीं निभ सकता वहाँ मैं बैठ कर। अब मुशरिकों से तो भाई हमारे यहाँ राम की कोई गुंजाइश ही नहीं है, तो भाई साइड ही रहो, ना हमारे जो है अल्लाह की तुम्हारे यहाँ कोई गुंजाइश है तो हम भी साइड रहते। तो जिससे नहीं निभ सकता तो उससे पहले साइड होकर जहाँ जहाँ गुंजाइश थी अल्लाह ताला ने इंसानों को जुड़ने का जो है मौका दिया है, तो इस लिहाज से अल्लाह ताला ने फरमाया। अब जब शादी की बात आ गई, शादी हो गई एक मोमिन लड़के के मोमिना से, तो यकीनी बात है कि अब शादी में जो है मसाइल भी आएंगे, क्योंकि शादी के बाद तो लड़की जायज़ हो जाती है, लेकिन हैज़ का मसला एक है, तो उस पीरियड में जो है क्या जायज़ है क्या ना जायज़ है ये शरीयत बताए। और यही मामला ये है कि ये बहुत स्ट्रांग दलील है कि इस्लाम कंप्लीट सिस्टम ऑफ लाइफ है और आपको अपनाना पड़ेगा, वरना मैं इसको दलील बनाता हूँ कि अगर ये बात नहीं होती ना तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्राइवेट लाइफ के एक्टिविटीज़ जो है पब्लिक के सामने ओपन नहीं की जाती, हम लोगों से करोड़ों दर्जे में वो लोग शर्म हया के पालन वाले। लेकिन हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला ने एक एक बात उम्मत के सामने बताई, किस लिए? तालीम के लिए, अपनी इज्जत को स्टेक पर रखें। जो बात हम अपने बच्चों से बताना नहीं चाहते उन्होंने उम्मत से बताई कि रोज़े के हालत में मोहम्मद हमारे साथ क्या करते, क्यों बताए? क्योंकि फ़र्ज़ था ना तालीम, क्योंकि उम्मत उसको अमल करेगी, नहीं बताएंगे तो कैसे जानेंगे? तो आप समझ जाए मोहम्मद सल्लम आखिरत में चैलेंज कर देंगे मुसलमानों, मैंने अपनी प्राइवेट लाइफ तुमको ओपन कर दी तुम्हारे लिए कि गुंजाइश ही नहीं अल्लाह ने छोड़ा है कि पूरी ज़िंदगी तुमको हमारे अकॉर्डिंग देना है, बेडरूम में तुम कैसे रात गुजारोगे वो हम तय करें, तुम अपनी मर्जी से कैसे गुजारो, ये बात समझ गए। अगर इसमें ज़र्रा बराबर भी लचक होती ना तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी प्राइवेट लाइफ को बयान करने से मना कर दे, कोई नहीं हमारी बीवी ने बयान कर, तो आप समझ जाएंगे। तो सहाबा कराम ने सवाल किया वह सलूना कानिल महीज, या आपसे पूछते हैं कि हैज़ के ताल्लुक से कि बीवी तो है जायज़ है लेकिन हैज़ के दरमियान में क्या उनके बारे में हुक्म है बताइए। तो कुल हुआ अज़न, तो आप इनको बताइए कि वो एक तकलीफ़देह चीज़ है, तो फ़ात अज़लुन्नसा फिल महीज, तो बीवियों से दूर रहो हैज़ के दरमियान में, वला तक़रबू हुन्ना हत्ता यथुरना, तो उनके करीब मत जाना यहाँ तक कि वो पाक हो जाए, फ़ैज़ा ततहरना, जब वो अच्छी तरह पाक हो जाए, तो फ़ातु हुन्ना मिन हैसु अमरकुमुल्लाह, तो उनके पास आओ वैसे जैसे अल्लाह ने तुमको हुक्म दिया। अल्लाह ने कैसे हुक्म दिया है? फितरत ने जो हुक्म दिया है उस स्टाइल में आओ। इन्नल्लाह युहिब्बुत्तवाबीन, बेशक अल्लाह ताला तौबा कबूल करने वाले तौबा करने वालों को पसंद करता है, वह युहिब्बुल मुत्तहरीन, और पाकी पसंद करने वालों को पसंद करता है। फिर अल्लाह ताला ने फरमाया निसाउकुम हरसुल लकुम,
तुम्हारी औरतें तुम्हारे लिए बमंजिल खेती के हैं, फातु हर सकुम अन्ना शेत, तो अपनी खेती के पास आओ जैसे चाहो, वक़द्दिमू लिअन्फुसिकुम, लेकिन अपने लिए आगे का सामान करो। यानी बीवी के पास जाने का मकसद जो है वो फ्यूचर का सामान करना। फ्यूचर का सामान क्या है? औलाद, तो वो तुम्हारे दस्तबाजू बने और बुढ़ापे की लाठी बने। तो यकीनी बात है, अगर शादी नहीं करोगे तो बुढ़ापे में घसीट के मरोगे तो कौन घसीटेगा? तो वो आपने लिए चाहिए। इसी वजह से मैं कहता हूँ कि जो लोग जो फैमिली प्लानिंग करते हैं और एक दो बच्चे पैदा करते हैं और अपने हिसाब से वो समझ रहते हैं भेड़ चाल में, कि सब लोग कर रहे थे हम भी करें, भेड़ चाल में वो समझते हैं कि एक बच्चा पैदा कर, एक लड़का हो गया ना, तो आप दूसरे लड़का नहीं पैदा करें, तो ये हम अपने बेटे पे एहसान कर रहे हैं कि हमारे सारी प्रॉपर्टी इसको चली जाएगी और फिर सारा एट्रैक्शन, सारी कमाई इनके तालीम तरबियत पर खर्च हो जाएगी, तो बच्चा जो ज़्यादा पढ़ लिख करके ज़्यादा काबिल बन जाएगा। अब वरना दो बच्चे हो गए, तीन हो गए तो डिवाइड हो जाएंगे। तो इस बच्चे की खातिर मैं दूसरा बच्चा नहीं करूँगा। मैं समझता हूं कि इससे बड़ा जुल्म कुछ बच्चे पर हो ही नहीं सकता। दुनिया का सबसे बड़ा जुल्म जो है माँ बाप की तरफ से अगर एक बच्चे पर होता है तो वो है कि उसको भाई बहन से महरूम करने। भाई बहन कम बड़ी नेमत है क्या? कोई आदमी जो बड़ा है उसको भाई बहन है तो ये मुसीबत है या नेमत है या मुसीबत? कोई कहते बहन कितनी वफादार होती है, कितने क्रिटिकल टाइम में काम आती है, कौन नहीं जानता है? थोड़े से शादी के टाइम में प्रॉब्लम होती है ना, बकिया तो वो जितना जो है वो दिल से चाहने चाहती है भाई को कुछ ज़्यादा, और हर आदमी बड़ा होने के बाद चाहता है कि कोई खैर खा मिले। बीवी उतनी खैर खा नहीं हो पाती, कभी कभी तो झटक देती, लेकिन बहन तो कभी भी हो जाए उसके ये नहीं होती। भाई जो आप कोई मुसीबत में आए फौरन सहारा कौन बनता है? तो ये जो है भाई बहन से महरूम कर दें, फिर आगे चल करके ये भाई बहन ही से महरूम नहीं होता है, फिर उसके बच्चे फूफी खाला से भी महरूम हो जाते हैं, खालू फूफा से भी महरूम हो जाते हैं, चचा मामू से भी महरूम हो जाते हैं। चाइना में क्या हुआ? यही हो गया ना मामला। एक बच्चे के बाद जो बैंड लगाए तो वहाँ के अभी नस्ल क्या है कि सारे बच्चे को ना खालू है, ना चचा है, ना मामू है, ना फूफा है, कोई नहीं है। औरत में ना खाला है, ना मामी है, ना फूफी है, कोई नहीं है। और आप जानते हैं कि बच्चे के परवरिश में हर एक का सपोर्ट लगता है। बच्चा माँ से जो है मार खाता है तो मामी के पास भाग जाता है, यहाँ से ईदी नहीं मिलती तो वहाँ से मिल जाती है, यहाँ से ख्वाहिश नहीं पूरी होती वहाँ चला जाता है, यहाँ दिल नहीं लगता उधर चला जाता है, पूरा खानदान मिल करके तब वो डेयरिंग बाज बनता है। हर जगह बाप ही तो नहीं रहता। भिवंडी में अगर एक बच्चा हो, उसका मामू भी हो, उसका चाचा भी हो, उसका दादा भी हो, उसका नाना भी हो, उसका मामू हो, फूफा भी हो, सब वो बच्चा जो कॉलेज में रहेगा, एक बच्चा जो बिहार यूपी से आया उसके सिर्फ वालिद हैं, वो जितना रहेगा दोनों में फ़र्क रहेगा कि नहीं रहेगा? ये एक बच्चे के जो कल्चर ने जो है पूरे बच्चे को, यहाँ तक चाइना वाले जो है अब अपनी पॉलिसी वापस लिए, फिर टॉप ऑफ दैट इससे भी आगे जो माँ बाप पालन करके समझते हैं कि हम अपने बच्चे इकलौते बच्चे पे एहसान कर रहे हैं, वो जुल्म कैसे कर रहे हैं वो आप समझ लीजिए। कि बच्चा जैसे ही बड़ा होता है और वैसे जैसे वो 20 क्रॉस करता है, 25 साल का होता है तो उसको शादी कर देते हैं, तो फिर एक अपने हम लाइफ गुजारना, फिर बीवी के लिए कमाई करना, फिर उससे बच्चे होते हैं, दो तीन बच्चे होते हैं, उसका ज़िंदगी गुजारना। अब फिर जैसे ही 25 तक जाते हैं तो लाजमन उसके पेरेंट जो हैं वो 50 क्रॉस कर जाएंगे, और ये 30 जाएगा तो वो 60 हो जाएंगे। अब ये जैसे ही 30 हुआ और इस पर अपनी जिम्मेदारी आई, बीवी की जिम्मेदारी आई, बच्चों की जिम्मेदारी आई, फिर दो जो है बूढ़े लोगों की जिम्मेदारी अचानक आ जाती है। अब बाप बीमार पड़ जाता है, माँ बीमार पड़ जाती है, तरह तरह के प्रश्न। अब एक लड़का जो है वो क्या क्या करेगा बताइए, कितने भी स्मार्ट जॉब आ जाए क्या करेगा? वो ऑफिस जाए या बाप को लेकर हॉस्पिटल जाए, माँ को जो है दवा खिलाए, कहाँ जाएगा? एक बच्चा कहेगा कि माँ को संभालो, बाप को संभालो, अपने करियर को संभालो, नौकरी को संभालो, कारोबार को संभालो, किस किस चीज़ को संभालो? एक बूढ़े को संभालने के लिए कम से कम दो तो चाहिए कि नहीं चाहिए? और यहाँ दो के लिए एक, ये तो जुल्म वाला जुल्म हो जाता है। इसी वजह से जो है पूरा खानदान बिखर जाता है। लिहाजा ये वेस्ट में क्या हुआ, वेस्ट की हम लोग कॉपी कर रहे हैं, वेस्ट वाले लड़के तंग आ जाते हैं, उठा करके ओल्ड हाउस में फेंका, रहो वहाँ पड़ेगा, क्यों एक कदर हमसे नहीं हो पाएगा।
आप देख लीजिए। अब फिर वहाँ से मजलूमान आ जाए पोएम भेजते रहते हैं, हम लोग बहुत मजा आते हैं। अरे तुम तो खुद ही अपने जो वक़द्दमुल अनफुसकुम, तुमने अपने लिए यही सामान किया था तो वही तुम्हारा हो रहा था, तुम जो है हमको पोएम क्यों सुना रहे हो, सीरियल दिखा रहे हो। खुदा ने कहा था कि बीवी तुमको दिया किसी लिए, फ्यूचर तलाश करने के लिए। तुम चार औलाद करते, एक अगर नाकारे भी निकल जाती तो तीन तो रहते, दो अगर यह ना आवारा निकल जाते दो तो रहते, अगर तीन अगर हो जाती तो एक तो रहता, एक पैदा करो एक अगर आवारा निकल गया तो कहाँ जाओगे, एक एक्सीडेंट में मर गया तो तब पछता, नहीं इस्लाम ही ठीक था, दो तो करना चाहिए था कम से कम। ये अल्लाह ताला ने कहा वक़द्दमू लिअन्फुसकुम, अपने फ्यूचर का जो है बंदोबस्त करो, वत्तकुल्लाह और अल्लाह ताला से डरो, वालमु अन्नकुम मुलाकू, जान लो कि बेशक तुमको उससे मिल के रहना है, वबशरिल मोमिनीन और मोमिनों को बशारत दीजिए। अब यहाँ पर मोमिन से क्या है, जिसके बशारत देना, जिसको इशारा किया गया है वो उस पर अमल करें। बीवियों को खेती की मानिंद कहा गया, जहाँ बीज बोया जाता है। अब बीज का मतलब क्या होता है, जहाँ से फसल होगी तो बीज वहीं पे बोया जाएगा जहाँ पे फसल उगने की उम्मीद होगी, वहाँ पे बीज नहीं बोना हराम होगा जहाँ से फसल उगने की उम्मीद नहीं होगी। तो ये सारे चीज़ इसमें इंक्लूड रहे। वला तजअलुल्लाह उर्ज़तल लिअयमानिकुम अन तबर्रु वतन, और इसी में एक जो है बात ही बात निकल गई तो मैं बता दूँ, ये औरतों को जो है बरगला दिया गया है वेश के दल में, और ये आप समझ लीजिए कि इनका भी कोई कसूर नहीं है, जो डोमिनेंट कल्चर रहता है ना उसका अच्छा या बुरा सबसे अच्छी लगती है, इसीलिए इस्लाम गलबा चाहता है, यूज़र वाला दीन कुल्ली, ताकि इसको गालिब करो, ताकि इसका हर चीज़ सब लोगों को अच्छा लगे, बात समझ। और नास वाला दीन मुलूक, लोग जो है ना अपने बादशाहों के दीन के होते हैं, जो ऐसे बादशाह रहते वैसे रहते, जो डोमिनेंट रहेगा ना उसी को लोग फॉलो करते हैं, उसी को, चाहे वो अच्छा हो अच्छा, बुरा हो बुरा। मुझे बात समझ में नहीं आती कि दुनिया में सबसे ज़्यादा मुकद्दस काम, सबसे ज़्यादा डिग्निटी वाला काम, दुनिया का सबसे ज़्यादा सीरियस काम, यानी जिसको कहेंगे बिल्कुल क्वाइट टू इम्पॉसिबल काम जो होती है, जो कुछ लोगों को कर करके बहुत अच्छा लगता है ना कि तुम ये काम नहीं कर सकते मैं कर देता हूँ, उसमें सबसे ज़्यादा नासुक, सबसे ज़्यादा हाई क्वालिफाइड, सबसे ज़्यादा हाई डिग्निटी वाला काम जो है ना, अगर कोई है दुनिया में और अगर आप दूरबीन लगा करके देखें तो वो काम है एक औरत का बच्चा जन्ना, आप उसका परवरिश कर देना। इससे ज़्यादा कोई टफ काम आप मुझे बता कर बताइए, एक मनी का कतरा को संभाल करके और पूरा बच्चा प्रोड्यूस करके उसको जवान कर देना, ये कम टैलेंट की बात, कम डिग्निटी की बात। इतना आला काम अल्लाह ताला ने ख्वातीन के जिम्मे कि नाजुक सा काम नाजुक हाथों में, अब फिर तुमको अजर हम देंगे, अब उस काम से भाग करके कहते हैं हम जॉब करेंगे, दो दो चार रुपए के बेचेंगे। आला लोगों को आला काम दिया जाता है ना, अदना लोगों को अदना काम दिया जाता है। एक बच्चे की परवरिश 10 मर्द मिल करके नहीं कर सकते, लेकिन एक औरत 10 बच्चे की परवरिश कर सकती है। और लग रहा है मैं तुमको ऐसा बनाया, तुम्हारे अंदर टैलेंट डाला, तुम अपने काम ही से भाग रही। मेरा काम जो है अल्लाह ताला ने मुझे कुरान की तालीम दिया है, अब मैं कुरान का दर्स ना दूं, मैं हिस्ट्री पढ़ाने चला जाऊं तो मैं काबिल हो जाऊंगा क्या? मुझे अल्लाह ताला ने कुरान के लिए चुना तो मैं दूसरे का किताब पढ़ाने चला जाऊं, अब मैं सोचो मैं बहुत बड़ा तीर मार रहा हूं, ये बेवकूफ़ी होगी कि नहीं होगी? एक औरत को अल्लाह ताला ने कितना रिस्पेक्ट दिया, और उसके बाद जो अल्लाह ने नवाजा उसको, तो वो तो पूरी दुनिया जो है दंग रह जाती। माँ का दर्जा जो फिर दिया है, बहन का दर्जा जो दिया है, बीवी का जो दर्जा दिया है, बेटी का जो दर्जा दिया है, तो उसी वजह से दिया है ना कि काम ये इतना अजीम कर रही है ना, उसी बच्चे के फिर वो खाला बन जाती है ना, फिर माँ बन जाती है, फिर बहन बन जाती है, फिर बेटी बन जाती है, जो भी बनना है, तब फिर वो रिस्पेक्ट होकर के फिर इंजॉय करती है। तो देखिए कुदरत का एक उसूल है कि हर इंसान को 60 साल की अगर ज़िंदगी है तो 50-50 बांट दिया अल्लाह ताला, 50 में तुमको मेहनत करना है, 50 में तुमको आराम करना है हर इंसान को। अब ये तुम्हारे ऊपर है कि पहले 50 में जो है तुम मेहनत करके बाद वाले में आराम करना चाहते हो, या पहले में आराम करके बाद वाले में मुसीबत झेलना चाहते हो। लेकिन पहले में अगर मेहनत करोगे तो बाद वाले में आराम भी मिलेगा, इज्जत भी मिलेगी, डिग्निटी भी मिलेगी, सब चीज़ मिलेगी।
लेकिन पहले वाले में आराम किए तो बाद वाले में जो है डिग्निटी भी नहीं रहेगी, इंसल्ट भी होगा, मुसीबत भी रहेगी। तो आप देख लीजिए, एक वेस्ट का औरत को देखने का माशरा है, एक इस्लाम को देखने का माशरा, दोनों में फ़र्क क्या है? काम तो हर इंसान का मुकद्दर है, मर्द को औरत को सबको, लेकिन फ़र्क क्या है? वेस्ट कहता है कि हमारे यहाँ औरत की स्टेटस ये रहेगी, और इस्लाम कहता है कि हमारे यहाँ औरत की ये रहेगी, कि ये जो 50-50 मामला है, तो इस्लाम कहता है कि मैं ये चाहता हूँ कि औरत जो है लेटर 50 में आराम करे इज्जत के साथ, और पहले में जो है हार्ड वर्क करे, मैं कुर्बानी दे। अब वेस्ट कहता है कि उसका पूरा फलसफा यह है कि पहले में आराम कर दो, बाद में मुसीबत झेलो। जैसे आप देख, वेस्ट में एक औरत की कब तक इज्जत? जब तक उसकी जवानी है, जब तक उसकी खूबसूरती है। उसकी खूबसूरती ढलने के बाद कोई पूछता है उसको? खानदान ही जब टूट गया, 18 साल के होने के बाद ही बाप जब घर से निकाल देता है, जाओ आप, तुमको मैं जब बड़ा कर दिया, पढ़ा लिखा दिया, आप दुनिया देखो, वहाँ शादी होती नहीं है, फौरन तलाक हो जाती है। अभी लेटेस्ट सर्वे आया है कि एक औरत जो है वेस्ट में कम से कम 5 मर्द से गुजरती है, तलाक फौरन हो जाती है फटाक से। कोई हमारे यहाँ भी जानते हैं कि कपल का कितना भी स्ट्रांग शादी हो जाए, वो लड़ाई तो होनी होनी है, एक जगह बर्तन का खटपट होनी होनी है, लेकिन उसमें जो है रुकावट जो बनती है तलाक में, वो कौन बनते हैं? वो तो ख़ानदानी लोग बनते हैं। लड़की को कितना भी गुस्सा आ जाए, खुला नहीं लेती है, वो सोचते कि भैया क्या सोचेंगे, अबू क्या सोचेंगे, मामू क्या सोचेंगे, किसको किसको क्या जवाब दूँ। आदमी को भी गुस्सा आता है तो फिर सोचता है ये घर बिखर जाएगा, तो फिर किसको किसको मैं जवाब देता रहूँ। तो ख़ानदान रुकता, वहाँ ख़ानदान है नहीं तो रोकने वाला कौन है? कोर्ट है, वहाँ तो फौरन कहते हैं हाँ चलो हो जाए। तो इस लिहाज से इस्लाम कहता हुआ वेस्ट में यह है कि जवान लड़की की इज्जत ज़्यादा है, उसको हर तरह के फ्री दिएगा, इंजॉय करो इंजॉय करो इंजॉय करो, लेकिन जैसे उसकी खूबसूरती जवानी ढलने लगती है तो वो जो है माशरे में नाकारा साबित होने लगती है, फिर उसको कोई पूछने वाला नहीं रहता। इस्लाम कहता कि नहीं, इसको जो है बेटी की तरह इसको पालो पोसो, उसको जिम्मेदारी दो घर की, उसको रौनक बनाओ, एहसास ज़िम्मेदारी से लैस करो, फिर जो है वो बच्चा जो है जन्म दे, 4-5 बच्चा जो है जन्म दे, और ये 25-30 साल में पूरा मामला हो जाएगा। उसके बाद वो जो है बीवी के दर्जा पाएगी ख़ानदान, फिर बच्चे के दरमियान माँ का दर्जा पाएगी, फिर और उम्र हो जाएगी तो उम्र ढलने के साथ उसकी इज्जत नहीं ढलेगी, इज्जत बढ़ेगी। माँ के बाद दादी बनेगी तो सारे पूरे जो है सारे लोग दादी दादी करेंगे और इज्जत देंगे उसको। जवान बेटा जो है माँ के सामने उफ तक नहीं कहेंगे, तो फिर यकीनी बात है कि उसका खात्मा जो होगा बिल्कुल शानदार अंदाज में होगा। और बीमार भी पड़ जाएगी तो सारी बेटियां, सारे बेटे, सारे नवासे, सारे नातिया, सारे पोते सब जो लपक लपक के काम करेंगे, उनकी इज्जत देंगे। तो फिर ये जो डिग्निटी है इज्जत, ये औरत को नहीं चाहिए क्या? तो ये असल में लेटर 50 के बाद इस्लाम उसका जो बंदोबस्त करता है। तो आप जो है औरतों को डिसाइड करना कि आपको क्या चाहिए, फर्स्ट 50 चाहिए या लेटर 50 चाहिए। इस्लाम कहता है कि लेटर 50 में आपको जो है आप, क्योंकि जब आदमी का एज बढ़ता है ना तो फिर उसकी इज्जत बहुत प्यारी हो जाती है, फिर खाना पीना उतना अच्छा नहीं लगता है, लेकिन कोई शान में जो है उफ तक नहीं कहे। बेटा जो सीना तान के भी बात कर दिया ना तो बाप का हाल दिमाग ख़राब हो जाता है। फिर उसको डिग्निटी, इज्जत, उसका कहना मानना, ये सब अच्छे लगने लगते हैं। फिर कपड़ा उपड़ा भी अच्छा नहीं लगता, खाली बस इज्जत ही इज्जत रहती है। और वेस्ट में जो उसके बाद ही इज्जत घटना शुरू हो जाती है, इस्लाम में इज्जत बढ़ना शुरू हो जाती है। तो ये असल में फॉर्मूला है। वला तजअलुल्लाह उर्ज़तल लिअयमानिकुम, तो 6 रिकात में आज पढ़ा दूंगा। वला तजअलुल्लाह उर्ज़तल लिअयमानिकुम अन तबर्रु व तत्तकु व तुस्लु बैनन नास वल्लाहु समीउन अलीम, और तुम लोग अल्लाह के नाम को निशाना ना बनाओ अपने कस्मों के लिए कि तुम नेकी ना करो, तुम तकवा ना अख्तियार करो, तुम लोगों के दरमियान इस्लाह ना करो। वल्लाह समीउन अलीम, बेशक अल्लाह ताला सुनने वाला जानने वाला। यहाँ पर ये एक मसला था कि जैसे कोई भी शौहर बीवी उसमें खटपट हो जाता है, कुछ मसला हो जाता है, तो यकीनी बात है बाद में ख़ानदान के लोगों को या आस पड़ोस के लोगों को इंटरफेयर करना पड़ता है, और फिर वो ठीक कर देते हैं। लेकिन कभी कभी होता है कि दोनों को समझाने में जिसके वो समझाने जाएंगे कि भाई तुम्हारी गलती है, तुम थोड़ा गलती मान लो, तो वो आपको निगाह में रख लेंगे। आप फिर 4 दिन के बाद शौहर बीवी एक हो जाते हैं, आप ब्लैक लिस्ट में आ जाते हैं, तो आप कसम खा लेंगे, कसम खुदा कि अब मैं किसी के मामले में इंटरफेयर करूँगा ही। आप ठान लिए, अब फिर जो है तीसरे घर में कोई लड़ाई हो गई,
अब वहां से कोई बुलावा आ गया कि आप बड़े समझदार आदमी आइए थोड़ा सा, नहीं नहीं मैं कसम खा बैठा हूँ, मैं तो ठीक है जाता लेकिन मैं तो कसम खा लिया, अब तो कसम नहीं तोड़ सकता। तो अल्लाह ताला ने कहा कि देखो ऐसा कसम मत खाया करो, और अगर खा भी लो तो निभाया मत करो, उसका कफ़ारा अदा कर दो और फौरन जो है फिर काम शुरू रखो। नेकी को कसम करने के लिए कसम खाना जो है उसको निभाना नहीं। कसम का कफ़ारा क्या सूरह मायदा में आएगा, 10 मिस्किन को खाना खिलाना या कपड़ा पहनाना। ला युआख़ज़ुकुम अल्लाह बिल्लग़्व फ़ी अयमानिकुम वलाकिन युआख़ज़ुकुम बिमा कसबत क़ुलूबुकुम। लेकिन अगर कोई आदमी जो है ऐसे ही जो है कसम वसम खाता रहता है तो उसके बारे में भी पकड़ है क्या? क्योंकि अरब का कल्चर था हर बात बात में कसम, वल्ला लिल्ला तल्ला मैं पानी पिया अल्लाह मैं, तो हर बात में कसम। तो अल्लाह तला कि इतने लोग दिन भर में 100 कसम खाते रहते हैं तो ये कफ़ारा अदा करते रहेंगे क्या? तो अल्लाह ताला ने कहा नहीं, मैं शरीयत आसान कर देता हूँ कि ला युआख़ज़ुकुम अल्लाह बिल्लग़्वि फ़ी अयमानिकुम, अल्लाह ताला तुम्हारा मुआवजा नहीं करेगा तुम्हारे लघ्व किस्म के कसमों के बारे में। ऐसे जो मुँह से बोलते रहते हो तकिया कलाम के तौर पर, वल्ला मैं जाऊँगा, वल्ला मैं ये करूँगा, वल्ला मैं करूँगा, नहीं गए तो ये तुम्हारा जो ऐसे ही बकवास के तौर पर कसम था तो इसके बारे में आखिरत में पुरशिश नहीं होने वाली। लेकिन कौन सा कसम? वला की युआख़ज़ुकुम बिमा कसबत क़ुलूबुकुम, लेकिन जो तुम जो है जान बूझ करके कसम खाते हो नीयत के साथ तो उसके बारे में अल्लाह ज़रूर पूछे। वल्ला गफूर रहीम अगर गफूर हलीम, अल्लाह ताला गफूर हलीम। अब एक मसला आया कि शौहर बीवी तो है, शादी हो गई है, बेडरूम में कैसे रहना, अल्लाह ताला ने उसका भी इशारा कर दिया। उसके बाद यह है कि अगर कोई आदमी को अपनी बीवी नहीं जम रही है तो कभी कभी अरब के माशरे में क्या होता था कि बीवी को छोड़ देते थे, तलाक नहीं दिए लेकिन उसके पास जा नहीं रहे। तो अगर साल भर नहीं जाएगा तो बीवी तो लटकी रहेगी, भाई तुमको नहीं जमती है तलाक दे दो, इद्दत गुजार के दूसरे से शादी करेगी। लेकिन तुम ना बीवी बना रहे हो ना उसको छोड़ ही रहे हो तो इसको ईला बोलते। ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी किए थे, अपनी तमाम बीवियों से ईला किए थे, तो एक महीना के लिए किए थे। और ये मामला जो दिलचस्प है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ईला किए तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब एक महीना क्या किए तो एक महीना ख़त्म हो गया तो गए, तो हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास बारी थी तो वहाँ गए, तो हज़रत आयशा ने कहा कि आज ही आ गए, बोले हाँ महीना पूरा हो गया। तो महीना कहा मैं तो गिन रही हूँ, क्या कितना हुआ? तो कहा 29 ही दिन हुआ। तो कहा 29 का चांद नहीं होता क्या? तो कहा कि वो 29 का चांद होता तो 29 का हो गया। तो ये वाकया मैं सुना दें ताकि आपको याद रहे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी ईला किए थे, नफका बहुत ज़्यादा डिमांड करने लगी थी और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अपना इस्लामी मिशन बहुत था तो उस लिहाज से एक महीना के लिए। तो अल्लाह ताला ने कहा कि ये ईला ठीक है लेकिन ये 4 महीना से ज़्यादा ज़्यादा नहीं चलेगा। जिसने अभी अपनी बीवी को छोड़ दिया तो ज़्यादा ज़्यादा 4 महीने तक उसको तंबीह के तौर पर छोड़ सकता है। 4 महीना क्रॉस होगा तो फिर जो है उसको डिसीज़न लेना पड़ेगा कि या तो तुमको बीवी बनाना है या फिर तलाक दे करके रुख्सत कर दो ताकि वो इद्दत गुजार के कहीं किसी के भी बने तुम्हारे साथ लटकी ना रहे। तो लिल्लदीन यूलून मिन निसाइहिम तरब्बसु अरबअत अशहर, तो वो उन लोगों के लिए जो अपनी बीवियों से ईला कर लेते हैं, तरब्बसु अरबअत अशहर, तो वो 4 महीना इंतज़ार करेंगे। फ़ैन फाउ, अगर वो लोग उसको लौटा लेते हैं तो फ़ैन अल्लाह गफूर रहीम, बेशक अल्लाह ताला गफूर रहीम है। लेकिन वैन अज़मुत तलाक, लेकिन वो अड़ा हुआ है कि तलाक ही देंगे छोड़ के रहेंगे इसको, तो भाई छोड़ तलाक देंगे रुख्सत करो। फ़ैन अल्लाह समीन अलीम, बेशक अल्लाह ताला सुनने वाला है जानने वाला है। यानी किसी भी खातून को तुम लटका के नहीं रख सकते, रखो तो बीवी बना के रखो या उसको छोड़ दो। तंबीह के तौर पर जब आप कहेंगे नहीं मैं इसको जो है नसीहत करना चाहता हूँ तो नसीहत के लिए ठीक है, कितना दिन? 4 महीना तो बहुत होता हूँ, इस चौका 120 दिन में तो जिसको सुधरना होगा सुधर जाएंगे, नहीं सुधरना नहीं सुधरेगी। वल मुतल्लकात यतरब्बसना बिअन्फुसिहिन्ना सलासत गुरु, अब उसी से रिलेटेड एक मसला आ गया कि जब तलाक अगर दे देंगे तो इद्दत का क्या मसला रहेगा, कितने दिन इद्दत गुजारेगी? तो अल्लाह ताला ने कहा कि तलाक शुदा औरत जो है वो 3 महीना इद्दत गुजारेगी और जिसका शौहर का इंतकाल हो गया है वो इद्दत कितने दिन गुजारेंगे? 4 महीना 10 दिन। और जो हमल से है, हमला प्रेगनेंट है, तो वो कितने दिन इद्दत गुजारेगी? जब तक वो बच्चे को जन्म ना दे, दूसरे दिन जन्म दे तो दूसरे दिन इद्दत पूरी हो जाएगी, और अगर जो है 9 महीना हो जाता है तो 9 महीना इद्दत गुजारेगी। यानी इद्दत का रिलेशन जो है वो बच्चे का जो पैदाइश से रिलेटेड है। तो आप इसमें आप देखें कि आज के दौर में एक यहूदी साइंटिस्ट है, उसने जो है प्रूफ किया है कि ये जो शौहर मर जाता है
तो उसमें 4 महीना 10 रोज़ और तलाक है तो 3 महीना, तो इसमें जो डिफरेंस है तो इसमें जो हिकमत है वो उसने वादा किया और वो जो साइन मेडिकल जो है टर्म वगैरह इस्तेमाल किया तो मुझे याद नहीं है, याद नहीं है, लेकिन उसने पूरा प्रूफ किया है कि रहम मादर से जो मादा मनविया चिपकता है तो आम तौर से तो अगर वो हमल ठहर गया है तो पीरियड आना बंद हो जाता है तो वो एक सिंबल होता है, लेकिन वो आम तौर से ऐसा ही होता है कि अगर वो फिर पीरियड आ गया तो समझिए कि हमल नहीं है, नहीं आया था, लेकिन कभी कभार ऐसा भी होता है कि वो आने के बाद भी वो जो रहम में बच्चे की जो विलादत है वो रहती है, तो 3 हमल जो है पीरियड गुजर जाए पाकी तो पूरा उसका जो है रहम मादर जो साफ़ होता है तो फिर वो दूसरे मर्द के लिए समझ के वो सुटेबल हो पाता है। तो उसमें उसने साबित किया है कि ये जो तलाक में जो है आप जानते हैं 3 अखला में जो है एक ही है, एक तो है, और शौहर अगर मर गया है तो 4 महीना 10 रोज, तो इसका डिफरेंस उसने बताया बड़े प्यार कि औरत जब अंदर से गुस्सा होती है ना तो उसके अंदर की जो चीज़ें हैं वो जल्दी बाहर आ जाती है, तो खुला में औरत जब अपने तरफ से गुस्से की वजह से खुला लेती है तो लिहाजा वो एक ही महीने में जो भी है वो बाहर चले आ जाए, तो लिहाजा 1 महीना इद्दत काफ़ी है, सफिशेंट है। लेकिन अगर शौहर ने तलाक दिया है तो उसको सदमा तो कुछ ना कुछ होगा, लेकिन यकीनी बात है कुछ ना कुछ जिद्दम जिद्दा रहती है तभी तलाक होती है, तो वो 3 महीना में जो शौहर का उसके अंदर बाकी है तो वो पूरा जो है निकल करके बाहर आ, लेकिन अगर शौहर मर गया है तो वो सदमे से 2-4 है तो उसको निकलने में 4 महीने लग सकते हैं। तो 4 महीना 10 रोज़ अल्लाह ताला ने वेट करने के लिए कहा तब जा करके किसी सेकंड मर्द से शादी कर सकते ताकि प्रीवियस वाले शौहर का कुछ बाकी ना रह जाए उसकी औलाद में। तो वो टर्म वगैरह बहुत मैं तो मजमून पढ़ा था, बहुत अच्छा लगा था, टर्म वगैरह याद नहीं रहा, मैं मेडिकल फील्ड से नहीं था, अगर मेडिकल फील्ड से रहता तो समझाता बहुत अच्छे तरीके से। तो वल मुतल्लकात यतरब्बसन बिअन्फुसिहिन्न सलासत कुरू, तो मुतल्लका औरत जो है वो अपने आप को रोके रखे रहेंगी 3 हैज तक। वला यहिल्लु लहुन्ना अन यक्तुमना मा खलकल्लाहु फी अरहामिहिन्ना, और जायज़ नहीं है उस औरत के लिए कि वो छुपाए कोई भी चीज़ जो अल्लाह ने पैदा किया है उसके रहम में। इन कुन्ना युमिन्ना बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, अगर वो ईमान वाली है अल्लाह पर और आखिर, अगर मोमिना है तो उसको बताना पड़ेगा कि मेरे फला शौहर का। वबूलतुहुन्ना हक़ बिरद्दिहिन्ना फी ज़ालिका इन अरादु इस्लाहा, और उसका शौहर ज़्यादा हकदार है कि उसको वापस लौटा ले इस पीरियड में अगर वो दोनों इस्लाह चाहते हैं, यानी रुजू करने का हक जो है शौहर को। वाला हुन्ना मिसलुल्लदी अलैहिन्ना बिलमारूफ, और औरत के लिए उतना ही हक है जितना उस पर रिस्पॉन्सिबिलिटी है मारूफ के तरीके से। ये बहुत बीटर पिल है औरत के, तो ये आम तौर से जो समझा जाता है हमारे माश में इसका ये कर लूँ। वली रिजाले अलैहिन्ना दर्जा, लेकिन मर्दों के लिए औरतों पर एक फौकियत हासिल है, एक दर्जा। वल्ला अजीज़ुल हकीम, अल्लाह ज़बरदस्त और हकीम, काव्य आप समझ लीजिए कुरान क्या कह रहा, मर्दों को एक दर्जा फौकियत हासिल है औरतों पर, और आज का कलमा यह है कि औरत मर्द बराबर, आपका कलमा क्या होना चाहिए। तो इसमें मामला जो है सही क्या आप जान लीजिए कि औरत मर्द इस्लाम में एब्सोल्युटली बराबर है, 0 लेवल का भी डिफरेंस है, 100% बराबर है, डिग्निटी में, इज्जत में, ह्यूमैनिटी में, इंसानियत में, हर चीज़। मामला कहाँ पे है, मामला सिर्फ यह है कि एक दर्जा मर्द को जो फजीलत है वो सिर्फ उस वक्त है जब एक लड़का एक लड़की दोनों बाहमी रजामंदी से अपना एक नया घर बसाने का ऐलान करेंगे कि हम लोग निकाह में जुड़ करके शौहर बीवी के तौर पर ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं और हम में से एक शौहर होगा एक बीवी होगी, तो अल्लाह ताला ने कहा कि शौहर को एक दर्जा हासिल होगा बीवी पर, मर्द को औरत पे नहीं, शौहर को बीवी पर। यहाँ पर कॉन्टेस्ट क्या चल रहा है, शौहर बीवी चल रहा ना, वरना आप जानिए कि मैं तो गैर मुस्लिमों से कहता हूँ कि मैं तो जवान लड़का हूँ, पढ़ा लिखा लड़का हूँ, मैं अपनी माँ को अपने से 1000 गुना अफजल समझता हूँ, उसके शान में उफ तक नहीं करता हूँ। हमारे हर मुसलमान मुसलमान ही नहीं होगा जो अपने माँ को अपने से अफजल ना समझे, तो वो भी तो औरत है। अपनी खाला की इज्जत करता हूँ,
अपनी फूफी की इज्जत करता हूँ, अपनी दादी की करता हूँ, अपनी नानी की करता हूँ, सबकी करता हूँ, मुझे कोई औरत है अपने समझल समझता हूँ। तो इस लिहाज से ये औरत मर्द का जो रिलेशन है तो रिलेशन के हिसाब से हिफ्ज़ मरातिब तय होंगे, वरना सब लोग बराबर हैं। कोई औरत मेरी माँ है तो वो मेरे ज़्यादा, मुझे जन्म दिया तो मुझसे ज़्यादा अफजल है, कोई मेरी बड़ी बहन है तो मुझसे ज़्यादा अफजल है, मेरी छोटी बहन है तो मेरी शफकत के हकदार है। हाँ, अगर कोई लड़की जो है शादी करके जो है शौहर भी घर बसाएंगे और हमारे घर में आकर के वो बीवी बनने के लिए तैयार है, तो इस्लाम कहता है कि इस नए घर का एक प्रिंसिपल कौन होगा, सरबरा कौन होगा, दोनों तो हो नहीं सकते, दोनों लड़ाए आपस में करेंगे, तो एक को बनाना चाहिए, तो एक कौन बनेगा। तो अल्लाह ताला ने कहा कि जिसको सर पर मैं जिम्मेदारी डालूंगा उसको मैं हक दूँ। तो ये घर चलाने के लिए जो रोटी कपड़ा मकान के जो पैसा लगेगा वो किसकी जिम्मेदारी, शौहर के जिम्मे दिया हूँ कि बीवी, एक शौहर को बीवी की ज़रूरत है तो बीवी को भी तो शौहर की ज़रूरत है, दोनों को एक दूसरे की ज़रूरत है। तो बराबरी तो ये होनी चाहिए कि तू भी कमाने जा, हम भी कमाने जाते हैं, तो अपना कपड़ा खरीद कमा करके हम अपना खरीदते हैं। लेकिन अल्लाह ताला ने क्या कहा, नहीं वो नाजुक है, कमज़ोर है, तुमको रोटी कपड़ा मकान वो क्या खाएगी तुमको ला के देना पड़ेगा, वो कहाँ सोएगी तुमको इंतज़ाम करना पड़ेगा, वो क्या पहनेगी तुमको ला के देना पड़ेगा। हाँ, चावल अर्न करना तुम्हारा काम है, उसको उबाल देगी, 400 रुपये गोश्त तुम खरीद के लाओगे उसको बना देगी, सॉफ्ट काम है सॉफ्ट है तो सॉफ्ट काम उसको देंगे, हार्ड काम तुम करोगे, खेत से अनाज तुम उगाओगे उसको दालों बना देगी। तो ये अल्लाह ताला ने कहा कि इतनी जिम्मेदारी जो मैं मर्द पे डाला हूँ तो थोड़ा सा हक भी दूंगा कि नहीं दूंगा। तो फिर उसको सरबराह में बनाया, एक स्कूल खोलते हैं 10 टीचर रखते हैं तो उसमें एक प्रिंसिपल रहेगा कि नहीं रहेगा, तो उसकी जिम्मेदारी सारे स्कूल को चलाने की रहेगी कि नहीं रहेगी, तो उसको फिर ऑर्डर भी तो मानेंगे सब लोग, और ऑर्डर मानने में कोई इंसल्ट समझता क्या। हमारे स्कूल में मैं खुद टीचर हूँ लेकिन एक प्रिंसिपल जो है वो लेडीज़ है और उसकी माँ सारे लोग मानते हैं और सबको डांटती भी, तब भी सब लोग इंसल्ट नहीं महसूस करते क्योंकि प्रिंसिपल है, प्रिंसिपल तो डांट सकते गलती पर, अननेसेसरी नहीं डांटते। लेकिन कोई ये नहीं कहता मैं मर्द हूँ औरतों के कैसे डांट रही, अरे माँ क्यों नहीं डांटे, को प्रिंसिपल है जिम्मेदारी के पोस्ट पर। तो इसी तरह जिम्मेदार की जिम्मेदारी जो अल्लाह ताला ने मर्द के जिम्मे डाला है कि रोटी कपड़ा मकान और औरत का तहफ़्फ़ुज़ ये सारे तुम्हारे जिम्मे हैं, तो तुमको हक भी देता हूँ कि तुम सरबरा रहोगे, डिसीजन अब तुम लो। औलाद के सारे जिम्मेदारी जो है बाप अदा करेगा तो बच्ची की शादी कहाँ होगी वो डिसीजन कौन लेगा, तो फिर तो बाप ही लेगा ना। बच्चे के जो है किताब कॉपी फीस और यूनिफॉर्म जूता मोजा सब बाप खरीद के देगा तो बच्चा किस स्कूल में पढ़ेगा कौन डिसीजन, लॉजिकल बात। अल्लाह ताला ने जो कहा ये कि ये मर्दों का वलिर रिजाल वलहुन्ना मसूलल्लज़ी अलैना बिलमारो, औरतों को मैंने हक दिया उतना जितना उस पर जिम्मेदारी दिया, यानी बीवी को मैं हम जो है जिम्मेदारी डाला ही नहीं हूँ तो हक भी कम दिया हूँ। और आप गौर से देखिए तो इस्लाम में तो कितने मज़े की बात, औरतों के तो बिल्कुल मज़े ही मज़े, बल्कि उसका शुक्र अदा करना चाहिए, इतना मज़े हैं कि मैं तो कहता हूँ कि मेरी और तुम्हारी जिम्मेदारी क्या है बस जानते हो फ़र्क, कि अल्लाह ताला ने मेरी जिम्मेदारी कमाना लगाया है, तुम्हारी जिम्मेदारी खर्च करना लगाया है। मैं स्कूल से कमा के लाता हूँ, तीन बच्चे पे जाके खर्च कर देते, अब बताओ दोनों में से कौन ऑप्शन बदलते क्या, तुम कमा के लाओ मैं खर्च करता हूँ, और फिर भी शुक्र का जज्बा नहीं आता है। तो चलो तुमको कल्याण जो है 8-9 बजे दिन में जो है स्टेशन पर दिखाता हूँ कि वहाँ पे जो है औरतें किस तरह धक्का खा करके जो है ट्रेन पे चढ़ती हैं, अब क्या दुर्गत रहती है उनकी इज्जत की, क्या चीखम पुकार रहती है। अब मुस्लिम ख़वातीन को घर बैठे सारे चीज़ मिल जाते हैं तो ना अल्लाह ताला की नाशुक्री करती, तो इस लिहाज से जो है अल्लाह ताला ने कहा तुमको जिम्मेदारी नहीं दिया, खाना पूरा आएगा खाली तुमको कैसे बना देना, घर जो है 10 लाख का खरीद के लाएगा तो तुमको उसको जो चमका देना। वलिर रिजाल अलैहिन्न दरजा वल्लाहु अज़ीज़ुन हकीम, अल्लाह ज़बरदस्त है हिकमत वाला। तो चलिए आज रहने देते तलाक तक, कल इंशाल्लाह।